conducted by Indian Institute of Tourism and Travel Management at Hyderabad, Bellary and Hampi. From 12th to 14th October 2021, 3 days tourism awareness program, TAP, was conducted at Hampi. The objective behind the tourism awareness program, TAP, is to increase the knowledge of the local people about tourist attractions and tourism industry. It works to encourage young people to engage in tourism courses and tourism business and undertake tourism as a career. It also works with the small-scale service entrepreneurs and stakeholders about the tourism business. A team of experts from IITTM went to Hampi, a tourist destination, equipped with the basic tools of trade. They were given the training of basic tourism greeting in different languages, cross-cultural aspects, basics of hygiene and cleanliness. In this training, 100 participants were trained and certified. On 13th October 2021, activities under Swachhata Action Plan with the theme Swachh Bharat Swachh Paryatan was conducted at Hyderabad. Activity was held at Golconda Fort, which is a very eminent and well-known tourist attraction of Hyderabad. In this event, the tourists in and around the site were sensitized about the cleanliness of the site, city and nation. Around 1,000 tourists were sensitized in this event. The next event was stakeholder meeting held in Hyderabad. There were around 60 stakeholders took part in the meeting, including travel agents, tour operators, ground handling agents, tourist guides, souvenir shop owners, hotel owners and staffs. The expert speakers were Director, National Institute of Tourism and Hospitality Management, that is NITHM, Chairman of IITO Telangana and Andhra Pradesh, and Tourism Information Officer from India Tourism Office. On 15th October 2021 at Bellary, Sri Kanak Durgamma Temple was selected for the tourist awareness activity under Swachhata Action Plan, that is SAP, themed Swachh Bharat Swachh Paryatan. Around 1,000 tourists were sensitized on keeping tourist monuments clean. A Nukkad Natak based on the theme of cleanliness and Gandhian teachings was showcased. Volunteers distributed trash bags and gifts to tourists. The event happened in the presence of Chief Secretary Sri Kanaka Durgamma Temple, Executive Officer Sri Kanak Durgamma Temple, Health Officer Bellary Municipal Corporation and officials from Karnataka State Tourism Development Corporation. On 16th October 2021, Tourism Stakeholder Meeting was organized at Bellary, which was participated by 60 stakeholders. A movie on Swachhata and cleanliness was shown. A talk delivered on Ek Bharat Shreshth Bharat and open house discussion was also conducted. Meeting ended with gift pamphlets, trash bags distributed, followed by Swachhata pledge and lunch. On 17th October 2021, under Swachhata Action Plan, tourist awareness program was organized in front of Virupakshishwara Temple, Hampi, within the World Heritage Site premises. A Nukkad play through folk dance by a local folk art group was performed using the theme of Ramayana, which was well received by the tourists visiting the site. Handouts on good practices towards Swachhata were distributed to the tourists and sensitized. Caps and trash bags were also distributed to the tourists. On 18th October 2021, stakeholders meet was organized at Hampi. More than 75 stakeholders participated in the meet. The representatives from hotels, transportation, tour guides and the academy were present. Swachhata pledge was administered and
माननीय पर्यटन मंत्री श्री जी किशन रेड्डी के दूरदर्शी विचारों और नेतृत्व में पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार एक शीर्ष निकाय के रूप में देश में पर्यटन के विकास और प्रचार के लिए काम कर रहा है। स्वच्छता जागरूकता कार्यक्रम यानी सैफ और पर्यटन जागरूकता कार्यक्रम यानी टैप के कार्यान्वयन के लिए पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा भारतीय पर्यटन और यात्रा प्रबंध संस्थान को सौंपा गया है। हैदराबाद, बेल्लारी और हम्पी में भारतीय पर्यटन और यात्रा प्रबंध संस्थान द्वारा गतिविधियों की एक श्रृंखला आयोजित की गई है। 12 से 14 अक्टूबर 2021 तक हम्पी में 3 दिवसीय पर्यटन जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। पर्यटन जागरूकता कार्यक्रम का उद्देश्य पर्यटक आकर्षण और पर्यटक उद्योग के बारे में स्थानीय लोगों के ज्ञान को बढ़ाना है। ये युवाओं को पर्यटन पाठ्यक्रम और पर्यटन व्यवसाय में संलग्न करने और पर्यटन को करियर के रूप में अपनाने के लिए प्रोत्साहित करने का भी काम करता है। ये पर्यटन व्यवसाय के बारे में लघु सेवा उद्यमियों और हितधारकों के साथ भी काम करता है। IITTM के विशेषज्ञों की एक टीम प्रतिभागियों को प्रशिक्षित करने के लिए हम्पी गई थी। टैप स्थानीय लोगों को आदर्श पर्यटन स्थल बनाने के लिए व्यापार के बुनियादी उपकरणों से लैस करने के लिए डिजाइन किया गया है। उन्हें विभिन्न भाषाओं में बुनियादी पर्यटन अभिवादन, सांस्कृतिक पहलुओं, स्वच्छता की मूल बातें और स्वच्छता का प्रशिक्षण दिया गया। इस प्रशिक्षण में 100 प्रतिभागियों को प्रशिक्षित एवं प्रमाणित किया गया। 13 अक्टूबर 2021 को स्वच्छ भारत स्वच्छ पर्यटन विषय के तहत गतिविधियां हैदराबाद में आयोजित की गईं। पहली गतिविधि गोलकुंडा किले में आयोजित की गई थी, जो हैदराबाद का एक बहुत ही प्रसिद्ध पर्यटक आकर्षण है। इस आयोजन में पर्यटकों को पर्यटन स्थल की स्वच्छता के बारे में जागरूक किया गया, जिसमें लगभग 1000 पर्यटकों ने हिस्सा लिया। अगला कार्यक्रम हैदराबाद में हितधारकों की बैठक थी। बैठक में ट्रैवल एजेंट, टूर ऑपरेटर, ग्राउंड हैंडलिंग एजेंट, टूरिस्ट गाइड, स्मारिका दुकान के मालिक, होटल मालिक और कर्मचारी सहित लगभग 60 हितधारकों ने भाग लिया। इस कार्यक्रम में विशेषज्ञ वक्ता के रूप में निदेशक राष्ट्रीय पर्यटन और आतिथ्य प्रबंधन संस्थान ITO तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के अध्यक्ष और पर्यटन सूचना अधिकारी भारतीय पर्यटन उपस्थित थे। 15 अक्टूबर 2021 को बेल्लारी में श्री कनक दुर्गम्मा मंदिर को स्वच्छ भारत स्वच्छ पर्यटन पर आधारित स्वच्छता जागरूकता कार्यक्रम के तहत पर्यटक जागरूकता गतिविधि के लिए चुना गया। पर्यटक स्मारकों को साफ सुथरा रखने के लिए करीब 1000 पर्यटकों को जागरूक किया गया है। स्वच्छता और गांधीवादी शिक्षाओं के विषय पर आधारित एक नुक्कड़ नाटक का प्रदर्शन भी किया गया। स्वयं सेवकों ने पर्यटकों को ट्रैश बैग और उपहार बांटे। ये कार्यक्रम मुख्य सचिव श्री कनक दुर्गम्मा मंदिर, कार्यकारी अधिकारी श्री कनक दुर्गम्मा मंदिर, स्वास्थ्य अधिकारी बेल्लारी नगर निगम और कर्नाटक राज्य पर्यटन विकास निगम के अधिकारियों की उपस्थिति में हुआ। 16 अक्टूबर 2021 को बेल्लारी में पर्यटन हितधारकों की बैठक आयोजित की गई, जिसमें 60 हितधारकों ने भाग लिया। स्वच्छता पर एक फिल्म दिखाई गई। वक्ताओं में पर्यटन अधिकारी और प्रथम श्रेणी सहायक, पर्यटन विभाग कर्नाटक सरकार और जिला पर्यटन सलाहकार बेल्लारी शामिल थे। स्वच्छता जागरूकता कार्यक्रम के तहत अगला कार्यक्रम हम्पी में 17 अक्टूबर 2021 को विश्व धरोहर स्थल विरूपक्षेश्वर मंदिर में आयोजित किया गया। स्थानीय लोक कला समूह द्वारा लोक नृत्य के माध्यम से एक नुक्कड़ नाटक रामायण और स्वच्छता के विषय पर आयोजित किया गया, जिसे मंदिर परिसर में आने वाले पर्यटकों ने खूब सराहा। पर्यटकों को उपहार और कचरे में बैग भी वितरित किए गए। 18 अक्टूबर 2021 को हम्पी में हितधारकों की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में 75 से अधिक हितधारकों ने भाग लिया। बैठक में होटल, परिवहन, टूर गाइड और शिक्षा जगत के प्रतिनिधि मौजूद थे। स्वच्छता शपथ दिलाई गई और प्रतिभागियों को स्वच्छता ही सेवा है वीडियो दिखाया गया। अतिथि वक्ताओं में प्रेसिडेंट कर्नाटक टूर गाइड्स एसोसिएशन और इतिहास विभाग के प्रमुख हम्पी विश्वविद्यालय शामिल थे। प्रतिभागियों को हम्पी को एक स्वच्छ पर्यटन स्थल बनाने में हितधारकों के रूप में उनकी भूमिका के बारे में जागरूक किया गया।
दुनिया की जीडीपी का 10.4% की हिस्सेदारी रखने वाला डोमेन है टूरिज्म, और वो भी जबकि मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट इस डोमेन में कभी एक्सप्लोर ही नहीं हुआ है। और टूरिज्म और ट्रेवल की एजुकेशन के लिए IITTM यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टूरिज्म एंड ट्रेवल मैनेजमेंट, जो कि एक स्वशासी संस्थान यानी कि एक ऑटोनोमस बॉडी है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के अंतर्गत आती है और देश का टूरिज्म और ट्रेवल इंडस्ट्री का सबसे बेहतरीन इंस्टीट्यूट है। ये पूरे 25 एकड़ में फैला हुआ इंस्टीट्यूट केवल टूरिज्म और ट्रेवल की एजुकेशन, रिसर्च और कंसल्टेंसी को समर्पित है। ये है रिसेप्शन, ये है वर्चुअल कॉन्फ्रेंस रूम और ये है डायरेक्टर्स ऑफिस। ये है संस्था का एकेडमिक ब्लॉक, यहां पर क्लासेस कंडक्ट की जाती हैं। IITTM की लाइब्रेरी देश की सबसे बड़ी टूरिज्म लाइब्रेरी है जिसमें करीबन 15,000 किताबें हैं। ये संस्था का सभागार है, यहां 500 लोगों के बैठने की एक क्षमता है। ये है हमारा बिलियर्ड्स रूम, ये है संस्था का फुटबॉल ग्राउंड, ये है वॉलीबॉल ग्राउंड। बाहर से आए हुए मेहमानों के लिए ये संस्थान का एग्जीक्यूटिव हॉस्टल है, ये है संस्थान का गर्ल्स हॉस्टल और ये है संस्थान का बॉयज हॉस्टल। टूरिज्म और ट्रेवल में रुचि रखने वाले छात्र टूरिस्ट प्रोफेशनल बनने के लिए देश के सर्वश्रेष्ठ संस्थान IITTM के सुनियोजित सुविकसित केंद्रों IITTM ग्वालियर, भारत के पूर्वी जोन ओडिशा के भुवनेश्वर, उत्तरी जोन में नोएडा, पश्चिमी जोन में गोवा और दक्षिण में नेल्लौर स्थित IITTM के केंद्रों से BBA टूरिज्म और MBA टूरिज्म के कोर्स कर सकते हैं। इसके साथ ही IITTM पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार के महत्वाकांक्षी प्रोग्राम इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर के ऑनलाइन कोर्स को रन करने का महत्वपूर्ण कार्य करता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि IITTM लगभग 100% प्लेसमेंट देता है जो कि ताज ग्रुप, मेक माई ट्रिप, IRCTC जैसी कंपनियों के होते हैं और IITTM में एडमिशन्स शुरू हो गए हैं, तो आए IITTM से जुड़े। IITTM में आपका स्वागत है।
the visionary ideas and leadership of Honorable Minister of Tourism, Shri G. Under the visionary ideas and leadership of Honorable Minister of Tourism, Shri G. Kishan Reddy, Ministry of Tourism, Government of India, as an apex body, is working for the development and promotion of tourism in the country. Indian Institute of Tourism and Travel Management, IITTM, is entrusted by Ministry of Tourism, Government of India, for the implementation of Cleanliness Awareness Program, Swachhata Action Plan, SAP, and Tourism Awareness Program, that is TAP. A series of activities has been conducted by Indian Institute of Tourism and Travel Management at Hyderabad, Bellary and Hampi. From 12th to 14th October 2021, 3 days Tourism Awareness Program, TAP, was conducted at Hampi. The objective behind the Tourism Awareness Program, TAP, is to increase the knowledge of the local people about tourist attractions and tourism industry. It works to encourage young people to engage in tourism courses and tourism business and undertake tourism as career. It also works with the small-scale service entrepreneurs and stakeholders about the tourism business. A team of experts from IITTM went to Hampi to train the participants. TAP is designed to make the people of a tourist destination equipped with the basic tools of trade. They were given the training of basic tourism greeting in different languages, cross-cultural aspects, basics of hygiene and cleanliness. In this training, 100 participants were trained and certified. On 13th October 2021, activities under Swachhata Action Plan with the theme Swachh Bharat Swachh Paryatan was conducted at Hyderabad. First activity was held at Golconda Fort, which is a very eminent and well-known tourist attraction of Hyderabad. In this event, the tourists in and around the site were sensitized about the cleanliness of the site, city and nation. Around 1,000 tourists were sensitized in this event. The next event was stakeholder meeting held in Hyderabad. There were around 60 stakeholders took part in the meeting, including travel agents, tour operators, ground handling agents, tourist guides, souvenir shop owners, hotel owners and staffs. The expert speakers were Director, National Institute of Tourism and Hospitality Management, that is NITHM, Chairman of IITO Telangana and Andhra Pradesh, and Tourism Information Officer from India Tourism Office. On 15th October 2021 at Bellary, Sri Kanak Durgamma Temple was selected for the tourist awareness activity under Swachhata Action Plan, that is SAP, themed Swachh Bharat Swachh Paryatan. Around 1,000 tourists were sensitized on keeping tourist monuments clean. A Nukkad Natak based on the theme of cleanliness and Gandhian teachings was showcased. Volunteers distributed trash bags and gifts to tourists. The event happened in the presence of Chief Secretary Sri Kanaka Durgamma Temple, Executive Officer Sri Kanak Durgamma Temple, Health Officer Bellary Municipal Corporation and officials from Karnataka State Tourism Development Corporation. On 16th October, meeting was organized at Bellary, which was participated by 60 stakeholders. A movie on Swachhata and cleanliness was shown. A talk delivered on Ek Bharat Shresth Bharat. An open house ended with gift pamphlets, trash bags distributed, followed by Swachhata pledge and lunch. On 17th October 2021, under Swachhata Action Plan, in front of Virupakshishwara Temple, Hampi, within the World Heritage Site premises. A Nukkad play through folk dance by a local folk art group was performed using the theme of Ramayana, which was well received by the tourists visiting the site. Handouts on good practices towards Swachhata were distributed to the tourists and sensitized. Caps and trash bags were also distributed to the tourists. On 18th October 2021, stakeholders meet was organized at Hampi. More than 75 stakeholders participated in the meet. The representatives from hotels, transportation, tour guides and academia were present in the meeting. Swachhata pledge was administered and Swachhata Hi Seva video was shown to the participants.
Among the guest speakers were President, Karnataka Tour Guides Association, Head of History Department, Hampi University. Participants were sensitized about their role as stakeholders in making destination Hampi a clean destination, and the responsibility was also quite important to the very cause of cleanliness and sustainability of the world-famous destination like Hampi. रिकॉर्डिंग इन प्रोग्रेस। पर्यटन के विकास और प्रचार के लिए काम कर रहा है। स्वच्छता जागरूकता कार्यक्रम यानी सैप और पर्यटन जागरूकता कार्यक्रम यानी टैप के कार्यान्वयन के लिए पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार द्वारा भारतीय पर्यटन और यात्रा प्रबंध संस्थान को सौंपा गया है। हैदराबाद, बेल्लारी और हम्पी में भारतीय पर्यटन और यात्रा प्रबंध संस्थान द्वारा गतिविधियों की एक श्रृंखला आयोजित की गई है। 12 से 14 अक्टूबर 2021 तक हम्पी में 3 दिवसीय पर्यटन जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया। पर्यटन जागरूकता कार्यक्रम का उद्देश्य पर्यटक आकर्षण और पर्यटक उद्योग के बारे में स्थानीय लोगों के ज्ञान को बढ़ाना है। ये युवाओं को पर्यटन पाठ्यक्रम और पर्यटन व्यवसाय में संलग्न करने और पर्यटन को करियर के रूप में अपनाने के लिए प्रोत्साहित करने का भी काम करता है। ये पर्यटन व्यवसाय के बारे में लघु सेवा उद्यमियों और हितधारकों के साथ
क्या बताऊं यार, पता नहीं कैसा समय चल रहा है। एक नौकरी थी वो भी चली गई, न जेब में पैसे हैं। एक बिजनेस स्टार्ट किया था, पूरा की पूरा फ्लॉप हो गया। तू ही बता क्या करूं। अभी तो क्या हुआ यार, समय है, बीत जाएगा। पर यार ये बेरोजगारी, पैसे आ नहीं रहे, खर्चे बढ़ते जा रहे हैं, क्या करूं बता। अभी तो तूने क्या IATFC के बारे में नहीं सुना। IATFC ये क्या है। IATFC मतलब इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर सर्टिफिकेशन प्रोग्राम। अच्छा, क्या होता है इसमें। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का एक प्रोग्राम है जिसमें आप अपने स्थान पर अपनी स्पीड से और अपनी किसी भी जगह पर रहकर ये ऑनलाइन सर्टिफाइड कोर्स कर सकते हो और गवर्नमेंट रजिस्टर्ड फैसिलिटेटर बन सकते हो, समझे। पर यार भाई, मैं पूरे देश में ऐसे तो नहीं घूम सकता ना यार, मेरे बूढ़े माँ बाप हैं, बता क्या होगा उनका, उनको भी तो सपोर्ट करना पड़ेगा ना मुझे। अरे तो मेरे भाई, IATFC से तू ये कोर्स करके लोकल फैसिलिटेटर भी बन सकता है। क्या होता है उसमें। मतलब भाई, तेरे यहाँ लोकल में कोई ASI द्वारा प्रमाणित साइट या विलेज टूरिज्म है। विलेज टूरिज्म मतलब जैसे कोई टूरिस्ट तेरे गांव में आता है तो तू उसे अपने गांव के कल्चर, कोई फेमस जगह उनसे अवगत कराता है और उसे गांव का एक्सपीरियंस दिलाता है, वो आता है विलेज टूरिज्म है। ऐसे तू लोकल गाइड भी बन सकता है। वाह यार भाई, इसका मतलब तो ये बहुत अच्छा कोर्स है। लेकिन भाई एक प्रॉब्लम है। क्या। मैं कॉलेज ड्रॉप आउट हूँ, मतलब 12th पास। बड़ा मुश्किल है मेरे लिए। अरे तो भाई, किसने कहा कि तुझे बड़ी डिग्री चाहिए, तू 12th पास है ना, चलेगा। चलेगा। क्या सच में। हाँ भाई। तो बता ना भाई, इस कोर्स को कैसे ज्वाइन किया जाए। एक मिनट रुक। अब गूगल खोल ये देख। तो सबसे पहले हम लोग www.iitf.gov.in पर जाएंगे और फिर वेबसाइट खुलने के बाद उस पर एक नोटिफिकेशन आता है, उसे क्लोज करेंगे और फिर हम राइट साइड में लॉगिन पर जाएंगे और यहाँ पर साइट में जाके आप अपनी सुविधा अनुसार हिंदी या इंग्लिश का चुनाव भी कर सकते हैं। अब जैसे कि हमारा अकाउंट तो है नहीं, तो हम क्रिएट एन न्यू अकाउंट में जाएंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स हमसे मांगे जाएंगे, जैसे कि फोटोग्राफ, एज प्रूफ में आपको जैसे कि 10th की मार्कशीट या फिर पासपोर्ट, इन दोनों में से आप कुछ भी लगा सकते हैं। एड्रेस प्रूफ में आप आधार कार्ड, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, रेशन कार्ड इत्यादि। एजुकेशन क्वालिफिकेशन प्रूफ में अगर आपकी उम्र 40 की ऊपर है तो आप 10th की मार्कशीट लगा सकते हैं और अगर आपकी उम्र 40 के नीचे है तो आपको 12th की मार्कशीट लगानी पड़ेगी। अब कास्ट सर्टिफिकेट प्रूफ में अगर आप SC ST की कैटेगरी में आते हैं तो आप अपना जाति प्रमाण पत्र लगाकर इस कोर्स को फ्री में कर सकते हैं और अगर आप रीजनल लेवल गाइड हैं तो आप अपने लाइसेंस की कॉपी लगाकर इस कोर्स को फ्री में कर सकते हैं और नीति आयोग द्वारा निर्धारित कुछ चुनिंदा डिस्ट्रिक्ट और SC ST और जम्मू एंड कश्मीर और लेह के लोगों के लिए ये बिल्कुल मुफ्त है। बस उसके लिए उन्हें वहाँ का निवासी प्रमाण पत्र देना होगा और उसके बाद हम कंटिन्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर रजिस्ट्रेशन विंडो खुलेगी तो सबसे पहले हम अपना यूज़र नेम डालेंगे, फिर उसके बाद पासवर्ड डालेंगे, फिर अपना नाम, फिर मिडिल नेम, फिर सरनेम और यहाँ पर हम अपना ईमेल एड्रेस डालेंगे। ऐसे ही हम अपना पूरा फॉर्म फिल कर लेंगे। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और उसके बाद अगले प्रोसेस के लिए हमारे ईमेल एड्रेस पर लिंक जाएगी। लिंक पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक विंडो ओपन हो जाएगा और फिर पूछी हुई जानकारी हम भरते जाएंगे और मांगे हुए डॉक्यूमेंट्स हम अपलोड कर देंगे। अगर आप भाषाओं में बात कर सकते हैं वो सभी जानकारी, अपना रेसिडेंस प्रूफ देंगे
दुनिया की जीडीपी का 10.4%
कि आप मंच पर जितने विशिष्ट अतिथि माननीय हैं वही हैं, हमारे साथ जुड़े हुए हैं नागरिक उड्डयन मंत्री माननीय श्री ज्योतिराज सिंह, भारत सरकार माननीय श्रीमंत ज्योतिराज माधवराव सिंह का ग्वालियर आयुर्वेद की मिट्टी के कण कण से जुड़ा हुआ है और यहाँ के जन जन का माननीय सिन्हा जी सिंधिया जी के साथ जुड़ा हुआ है। और जुड़ाव का प्रति ये है कि वे इस समय यूक्रेन बॉर्डर पर और वर्षों में ग्वालियर के इस कार्यक्रम से जुड़े हुए कितना अभिनंदन और वंदन करता है। हमारे शहर के और शहर के साथ लगे हुए मुरैना शहर के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री माननीय श्री नरेंद्र सिंह जी तोमर, भारत सरकार अपने उस क्षेत्र से है जहां जो एरिया मुरैना पर्यटन की दृष्टि से बहुत समृद्ध, पर्यटन की दृष्टि से तो बहुत समृद्ध है पर पर्यटक की दृष्टि से ओझल, बहुत ज्यादा नजर नहीं आता, काफी कारण है पर्यटक नहीं जाते हैं, पर पर्यटन का स्कोप और पोटेंशियल तालुई पड़ावली बटेश्वर ककनमठ और चंबल की नदी वाइल्ड लाइफ कुनो कितनी सारी चीजें हैं जो पर्यटन के हिसाब से काफी महत्वपूर्ण है, पर पर्यटक अभी भी वहां से ओझल है और पर्यटक की नजर से ये सब ओझल है। निश्चित तौर पर आज वो इस कार्यक्रम से जुड़ना चाह रहे थे परंतु न तो वो चूंकि इस समय प्लेन में होंगे इसलिए वर्चुअली भी नहीं जुड़ सके हैं, तो उनका हमें निश्चित तौर पर एक संदेश मिल गया होगा क्योंकि उन्होंने कहा था मैं भेज दूंगा, अभी मालूम पड़ेगा, उसको यहाँ पे प्रसारित किया जाएगा। मैं IITTM परिवार की तरफ से उनका स्वागत अभिनंदन और वंदन करता हूं। रक्षा एवं पर्यटन राज्य मंत्री भारत सरकार माननीय श्री अजय भट्ट जी, IITTM की भूमि कल से एक विशेष स्पर्श, एक विशेष प्रेरणा, एक विशेष आत्मत्व से गुजरी है। हमें पर्यटन एवं रक्षा मंत्री जी भारत सरकार माननीय श्री अजय भट्ट जी का आशीर्वाद मिला, सानिध्य मिला, आपने IITTM के हृदय में एक अमिट स्थान बना लिया है। सर, IITTM परिवार आपका स्वागत अभिनंदन और वंदन करता है। अब मैं जिनका स्वागत करने जा रहा हूं उन माननीय को IITTM अपने सेनापति की तरह देख, आपको देखकर ही हमें यह अनुभव होता है कि हम एक आर्मी के हिस्से हैं और आप हमारी नायिका हैं। ये कार्यक्रम, ये इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर सर्टिफिकेशन कोर्स IITFC आपके दिशा निर्देशन में आगे बढ़ रहा है जिसके तहत ये कार्यक्रम किया जा रहा है। पर्यटन क्षेत्र में एक गजब का बदलाव लाने के लिए IITFC का कोर्स आगे बढ़ रहा है। एडिशनल डायरेक्टर जनरल मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म माननीय रुपिंदर बराड़ मैम का स्वागत अभिनंदन और वंदन करता है। ग्वालियर लोकसभा क्षेत्र के सहज सरल और हर एक अच्छी गतिविधि में अपना समय और हमें शक्ति देने वाले सांसद महोदय माननीय श्री विवेक नारायण शेजवलकर जी की मैं सहायता को, समर्थन को, इनका जो IITTM के प्रति है उसको नमन करता हूं। और मेरे को बिल्कुल समझ में नहीं आता मैं क्या बोलूं, वो असली भाव सामने ला ही नहीं पा रहा हूं, वो उस अच्छे भाव को प्रकट करने में असमर्थ हूं मैं। IITTM परिवार आपका माननीय स्वागत अभिनंदन और वंदन करता है। यत्र नार्यस्तु पूज्यते रमन्ते तत्र देवता, जहां नारी की पूजा होती है वहां देवता बसते हैं। हमारा पर्यटन जहां नारी को पूजता है वहीं देवता बसते हैं। हमारे साथ वर्चुअली जुड़ी है मध्य प्रदेश सरकार की पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री, संभवतया काफी व्यस्त हैं परंतु हमें संदेश मिला था कि वो जुड़ेंगी, मैं उनका हार्दिक अभिनंदन वंदन स्वागत करता हूं। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की थीम सतत कल के लिए लैंगिक समानता है। यात्रा एवं पर्यटन में महिलाओं को उचित व बराबरी का स्थान प्रदान करने की क्षमता है। पर्यटन में IITTM परिवार अपने साथ जुड़ी सभी महिलाओं को प्रणाम करता है, धन्यवाद करता है और साथ ही साथ इस शुभ अवसर पर महिलाओं के नेतृत्व में संचालित होने जा रहे IITTM महिला क्लब की स्थापना की हम चाहेंगे रुपिंद्र बराड़ मैम अपने भाषण में घोषणा भी करते हैं। थैंक यू।
IITM के पर्यटन यात्रा और अन्य संबद्ध क्षेत्रों में सतत प्रबंधन की शिक्षा प्रशिक्षण अनुसंधान और परामर्श के साथ जुड़ाव के लंबे इतिहास में आज का दिन एक विशेष महत्व रखता है। आज माननीय का यहाँ पदार्पण हुआ है, बहुत सारी दिशा निर्देश मिले हैं, शक्ति आई है, कई कंफ्यूजन दूर हुए हैं और जो भी अच्छे काम और शोध कार्य कंसल्टेंसी के कार्य हमें करने हैं उसमें अब हमें शक्ति और स्फूर्ति मिली है। IITM आपका धन्यवाद करता है सर। आजादी के अमृत महोत्सव में देश के देशव्यापी आयोजन में आज पर्यटन पर्यटन मंत्रालय की महत्वपूर्ण योजना IITFC इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर सर्टिफिकेशन कोर्स के अंतर्गत गाइड बुकिंग सेवाओं के लिए ई मार्केट प्लेस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के आप सब इस शुभारंभ के साक्षी बनने जा रहे हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण दिन है। मैं आप सबका IITM की तरफ से स्वागत अभिनंदन और वंदन करता हूँ। सकल घरेलू उत्पाद में पर्यटन का हिस्सा लगभग 7% है। ये कुल रोजगार में लगभग 13% का योगदान देता है। भारत यात्रा और पर्यटन के लिए एक बहुत बड़ा मार्केट है। यह विशिष्ट पर्यटन उत्पादों का एक विविध पोर्टफोलियो प्रदान करता है। परिभ्रमण, साहसिक, चिकित्सा, कल्याण, खेल, MICE, ग्रामीण पर्यटन आदि में IITM बहुत महत्वपूर्ण MOT के मिनिस्ट्री के निर्देशन में काम करने जा रहा है। पर्यटन लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण के लिए बहुत कुछ इस क्षेत्र में काम करने की आवश्यकता है और इस पे शोध IITM में जारी है सर। हम काम कर रहे हैं, एक अलग सेल है हमारी रिसर्च की और हम उसमें आपके निर्देशन में आगे बढ़ेंगे। इसके बाद विश्व पटल पर टूरिज्म का स्थान विभिन्न मापदंडों पे ऊपर बढ़ाने के लिए और भारत को विभिन्न मापदंडों पर भारत के टूरिज्म को शीर्ष पर ले जाने के लिए IITM कृत संकल्पित है और अपने सभी टूरिज्म प्रोफेशनल साथियों और छात्रों के साथ इस दिशा में कार्य करने के लिए तत्पर है। हम पुनः पर्यटन मंत्रालय और भारत सरकार के बहुत आभारी हैं और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी के आत्मनिर्भर भारत के दृष्टिकोण को प्राप्त करने के लिए हम मंत्रालय के साथ परस्पर समन्वय में काम करने के लिए तैयार तत्पर हैं। धन्यवाद। उत्साह में एक गलती हुई है। हमारे साथ मंच पे एक विशिष्ट उपस्थिति है, माननीय श्री कमल माखीजानी जी का। पिछले काफी सालों से आपने ग्वालियर के हित में सोचा समझा कार्य किया और आज वो हमारे साथ इस मंच पे है। IITM आपका स्वागत वंदन और अभिनंदन करता है। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद सर। अब मैं नोडल ऑफिसर IITM ग्वालियर डॉक्टर चंद्रशेखर बरवाल जी को IITM के परिचय के लिए मंच पर आमंत्रित करती हूँ। धन्यवाद डॉक्टर कमाक्षी मैडम जी। माननीय जी की परमिशन से मैं भारतीय पर्यटन एवं यात्रा प्रबंध संस्थान का एक बहुत ही संक्षिप्त परिचय आपके सामने रखने जा रहा हूं। जैसा कि आप सभी परिचित हैं, इस संस्थान का नाम IITM के नाम से देश में पूर्ण रूप से परिचित है, भारतीय पर्यटन एवं यात्रा प्रबंध संस्थान। ये एक देश का सबसे सर्वोच्च पर्यटन शिक्षा का संस्थान 1983 में इनिशियली नई दिल्ली में इसका सेटअप हुआ था विशेष पार्लियामेंट एक्ट के अंतर्गत। और ये बड़े सौभाग्य की बात है कि 10 साल के बाद 1994 में IITM का हेड क्वार्टर ग्वालियर ट्रांसफर हुआ। इनिशियली उद्देश्य जो था टूरिज्म एजुकेशन, टूरिज्म रिसर्च, टूरिज्म कंसल्टेंसी के साथ IITM ने अपनी एक यात्रा जारी की और कई नए नए कोर्सेज पर्यटन शिक्षा में
हमारे युवाओं के लिए और स्टेट टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के लिए स्टार्ट किए। ग्वालियर के बाद यात्रा में हमारे नॉर्थ रीजन में नोएडा सेंटर है, साउथ रीजन में नेल्लोर सेंटर है, ईस्टर्न रीजन में हमारा भुवनेश्वर सेंटर है, वेस्टर्न रीजन में गोवा। आईआईटीटीएम ग्वालियर के साथ 5 सेंटर्स हमारे रेगुलर हैं, जहां पर एमबीए टूरिज्म एंड ट्रैवल मैनेजमेंट फुल टाइम का प्रोग्राम 750 सीटों के साथ संचालित होता है। बीबीए का कोर्स 10+2 के बाद ग्वालियर, नोएडा, भुवनेश्वर एवं नेल्लोर सेंटर में 375 सीटों के साथ हम लोग संचालित करते हैं। ये हमें बड़े गर्व की बात है कि आईटीटीएम का एक्सपेंशन हुआ, 2 नए कैंप ऑफिसेज हमें मिले, बिहार में बोधगया और नॉर्थ ईस्ट में शिलोंग। इसके साथ एक और नया संस्थान आईटीटीएम के साथ जुड़ा, आईआईएसएम, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्कीइंग एंड माउंटेनियरिंग, जो कि गुलमर्ग में है और जो विंटर स्पोर्ट्स के लिए बहुत ही पॉपुलर एक डेस्टिनेशन है। आप सभी परिचित हैं, वहां पर हमारे प्रेजिडेंट डायरेक्टर सर एज ए प्रिंसिपल उसको लुक आफ्टर करते हैं। आईटीटीएम देश के प्रतिष्ठित टूरिज्म के जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका इंपॉर्टेंट मेंबर है, इंडियन एसोसिएशन ऑफ टूर ऑपरेटर ट्रेवल एजेंट्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया में परिचय ग्वालियर संस्थान का रखने जा रहा हूं। जिस परिसर में आप हैं, एटीएम 20 एकड़ लैंड में है और यहां पे आप सभागार में हैं। हमारे पास 20 एकड़ में बहुत सारी सुविधाएं हैं जो हमारे छात्रों को शिक्षा के अलावा भी बहुत सारी डेवलपमेंट करती है। विशेष रूप से स्पोर्ट्स की बात करना चाहूंगा, क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी के साथ साथ हमारे पास बहुत सारे चेस, कैरम और बिलियर्ड रूम्स हैं। और पढ़ने के लिए, शिक्षा के लिए हमारे पास देश की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है। ये मुझे बड़ा गर्व होता है यहाँ कहने के लिए। हमारी लाइब्रेरी में देश की सर्वश्रेष्ठ जो रिसर्च है, ऑनलाइन जर्नल्स हैं, मैगजीन्स हैं, टूरिज्म के जर्नल्स आते हैं और उनको सभी विषयों की पुस्तकें यहाँ पर मिल पाती हैं। हमारे पास बहुत ही अच्छा उम्दा हॉस्टल है। हमारे प्रीमाइसेस में 200 गर्ल्स का 200 गर्ल्स का एकोमोडेशन है, 200 बॉयज का एकोमोडेशन है। पूरा कैंपस हमारा वाईफाई है। हमारे पास स्टूडेंट्स की जो स्ट्रेंथ है उसकी वजह यह भी है कि आईआईटीटीएम देश के चुनिंदा जो हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन है ट्रैवल टूरिज्म हॉस्पिटैलिटी के, उनके साथ जुड़ करके हमारे सभी छात्रों को संस्थान समर इंटर्नशिप दे पाता है, ऑन द जॉब ट्रेनिंग दे पाता है और एमबीए के स्टूडेंट को हम लगभग यही कहते हैं 100% प्लेसमेंट होता है। तो ये बहुत बड़ी बात है, मुझे बड़ा गर्व होता है कि पिछले हम 12 सालों से हम कह पा रहे हैं कि हमारे छात्र 100% प्लेस हो रहे हैं देश के पर्यटन में उद्योग के लिए। हमारे संस्थान के जो पास आउट छात्र हैं देश में ही नहीं विदेश में बहुत अच्छी अच्छी जॉब में हैं, उनकी श्रृंखलाओं में आप सभी परिचित हैं, देश के बड़े बड़े ट्रैवल एजेंट्स, टूर ऑपरेटर्स, कार्गो एजेंट्स, लॉजिस्टिक्स कंपनीज हैं, एविएशन हैं, होटल्स हैं, वेडिंग प्लानर्स हैं, क्रूजेस हैं, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट कंपनीज हैं, आजकल जो नया ट्रेंड है इवेंट मैनेजमेंट का जिसको माइस के नाम से भी जाना जाता है, एम मीटिंग्स, आई इंसेंटिव, सी कॉन्फ्रेंस कन्वेंशन भी है, ई इवेंट एग्जीबिशन है। ये हमारा प्राइवेट सेक्टर है। पब्लिक सेक्टर में आईआरसीटी के साथ हमारा एमओयू है, बामर लोरी मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम का एक ऑर्गेनाइजेशन है और लगभग हम हर राज्यों के साथ जुड़े हुए हैं। स्टेट टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन जो हमारे स्टूडेंट्स को इंटर्नशिप देते हैं, ऑन द जॉब ट्रेनिंग देते हैं। मैं यहाँ गर्व के साथ माननीय जी के सामने प्रस्तुत करना चाहूंगा, यूजीसी के द्वारा टूरिज्म सब्जेक्ट का जो नेट एग्जाम होता है प्रति वर्ष सबसे ज्यादा छात्र छात्राएं पास होते हैं टूरिज्म सब्जेक्ट में, वो आईआईटीटीएम से हैं। ये मेरे लिए, आप सबके लिए बड़े गर्व की बात है। अभी अभी कुछ ही दिन पहले भी आईआईटीटीएम में सबसे ज्यादा संख्या में नेट पास किया गया। हमारे यहाँ शिक्षा के साथ साथ बहुत सारी गतिविधियां भी हैं। आज आप सभी ने ऑब्जर्व किया बच्चों ने कितना अच्छा अच्छा परफॉर्म किया, अलग अलग स्टेट का, कल्चर का, चाहे वो रंगोली हो, चाहे वो फोक डांसेस हो। हमारे प्रेजेंट डायरेक्टर सर के द्वारा बहुत सारी एक्टिविटीज इंट्रोड्यूस की गई हैं। उसी श्रृंखला में ओपन एयर थिएटर भी हमारे संस्थान में है, उसमें बहुत सारे क्लब्स भी कह सकते हैं, क्योंकि हर छात्र की अपनी एक रुचि होती है, चाहे वो थिएटर से जुड़ना है, एडवेंचर से है, ट्रैवल फोटोग्राफी से है, ट्रैवल कंटेंट राइटिंग से है, कल्चरल है, ध्यान दीजिएगा सिंगिंग, डांसेस, वाइल्ड लाइफ, आर्ट, इस तरीके से हमारे पास बहुत सारी एक्टिविटीज होती है। स्पोर्ट्स पे मैंने आपसे चर्चा की है। प्रवेश की प्रक्रिया भी एक मिनट में आपके सामने रखना चाहूंगा। एमबीए का प्रोग्राम हमारा टूरिज्म एंड ट्रैवल मैनेजमेंट का है, क्योंकि एक राष्ट्रीय स्तर पे इसका चयन होता है, इसलिए हम कैट, मैट, सीमेट, एक्सएटी, जीमेट, एथमा, ये 6 एग्जाम्स है जिसका स्कोर कार्ड विद इन 1 ईयर का वैलिड होता है, उसको हम एक्सेप्ट करते हैं। अदरवाइज आईआईटीटीएम का अपना एंट्रेंस टेस्ट भी है।
आईआईएटी जो कि आईआईटीटीएम का जो ज्वाइंट कोलैबोरेशन है इंदिरा गांधी नेशनल यूनिवर्सिटी के साथ है, आईजीएनटीयू के साथ है। बीबीए प्रोग्राम के लिए हम लोग एंट्रेंस टेस्ट करते हैं आईआईएटी, और ये बहुत ही मेरे लिए गर्व की बात है कि आज इंटरनेशनल वुमेन डे पर हमारे साथ माननीय मंत्री जी हैं। हम सभी एक बार पुनः क्लैपिंग के साथ जोरदार स्वागत करना चाहेंगे, क्योंकि माननीय जी के द्वारा, केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा आईआईटीटीएम को बहुत कॉन्फिडेंस में रखते हुए बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम यथासमय मिलती रही है। उसी श्रृंखला में माननीय मंत्री जी उस विभाग के मंत्री भी हैं, डोनर, आप सभी परिचित हैं, DONER, डेवलपमेंट ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन। आईआईटीटीएम ने पूर्व में दो बड़े बड़े ट्रेनिंग प्रोग्राम किए हैं। देश ने एक बहुत तेजी के साथ स्वच्छता का जो प्रयास किया है, स्वच्छ भारत स्वच्छ पर्यटन, उसमें SAP प्रोग्राम है, स्वच्छता एक्शन प्रोग्राम। आईआईटीटीएम के द्वारा देश भर में एक बहुत बड़ा जागरूकता अभियान चलाया विगत कई वर्षों से, जिसमें हमने टूरिज्म के स्टेक होल्डर, स्टूडेंट्स और मॉन्यूमेंट पर जाकर कि हमने पर्यटकों को जागरूक बनाया। हमें अपने देश का विरासत हमें बहुत सुंदर बनाना है, बहुत सुंदर रखना होगा, ये बहुत बड़ा हमारा एम्प्लॉयमेंट का सोर्स होगा। मिनिस्ट्री के द्वारा आयोजित होने वाले कार्यक्रम में अर्न व्हाइल यू लर्न प्रोग्राम बहुत ही पॉपुलर है। हम आईआईटीटीएम कई स्टेट के लिए टूरिज्म प्रोग्राम, कई सारे स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, गाइड ट्रेनिंग प्रोग्राम करते हैं, प्रमुख रूप से छत्तीसगढ़ टूरिज्म बोर्ड या टूरिज्म कॉर्पोरेशन ऑफ गुजरात लिमिटेड, मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड, पंजाब हेरिटेज टूरिज्म प्रमोशन बोर्ड, महाराष्ट्र टूरिज्म, बड़ी श्रृंखला है। और आईआईटीटीएम इसके अलावा बहुत सारे अंतरराष्ट्रीय भाषाओं के भी शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग प्रोग्राम करता है, उनमें प्रमुख रूप से आप सभी परिचित हैं, वो चाहे फ्रेंच की बात कर सकते हैं, स्पेनिश है, इटालियन है, जर्मन है, चाइनीज है, थाई है। हमारे भुवनेश्वर सेंटर के द्वारा तो बहुत ही रेगुलर ये प्रोग्राम चलाया जाता रहा है। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मुझे आज ये अवसर मिला, माननीय जी को प्रणाम करते हुए मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद सर। इसी के साथ अब हम उस पड़ाव पर आ चुके हैं जिसके लिए हम यहाँ सब एकत्रित हैं, लेकिन उसके पहले मैं हमारी टेक्निकल टीम से अनुरोध करूंगी कि वे एक IITFC और IITG का जो इंट्रोडक्शन वीडियो है वो हमारे मंचास अतिथियों के सामने प्रस्तुत करें। माननीय मंचासीन अतिथियों को मैं बताना चाहूंगी कि आज हमारे बीच हमारे 20 RLGs भी मौजूद हैं जो देश के कोने कोने से आज इस कार्यक्रम को अटेंड करने आए हैं, और ये हमारे लिए बहुत हर्ष की बात है। क्या बताऊं यार, पता नहीं कैसे समय चल रहा है। एक नौकरी थी वो भी चली गई, न जेब में पैसे हैं। एक बिजनेस स्टार्ट किया था, पूरा की पूरा फ्लॉप हो गया। तू ही बता क्या करूं। अभी तो क्या हुआ यार, समय है, बीत जाएगा। पर यार ये बेरोजगारी, पैसे आ नहीं रहे, खर्चे बढ़ते जा रहे हैं, क्या करूं बता। अभी तो तूने क्या IITFC के बारे में नहीं सुना। IITFC ये क्या है। IITFC मतलब इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर सर्टिफिकेशन प्रोग्राम। अच्छा, क्या होता है इसमें। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का एक प्रोग्राम है जिसमें आप अपने स्थान पर अपनी स्पीड से और अपनी किसी भी जगह पर रहकर ये ऑनलाइन सर्टिफाइड कोर्स कर सकते हो और गवर्नमेंट रजिस्टर्ड फैसिलिटेटर बन सकते हो, समझे। पर यार भाई, मैं पूरे देश में ऐसे तो नहीं घूम सकता ना यार, मेरे बूढ़े माँ बाप हैं, बता क्या होगा उनका, उनको भी तो सपोर्ट करना पड़ेगा ना मुझे। अरे तो मेरे भाई IITFC से तू ये कोर्स करके लोकल फैसिलिटेटर भी बन सकता है,
क्या होता है उसमें? मतलब भाई तेरे यहाँ लोकल में कोई ASI द्वारा प्रमाणित साइट या विलेज टूरिज्म है? विलेज टूरिज्म मतलब जैसे कोई टूरिस्ट तेरे गांव में आता है तो तू उसे अपने गांव के कल्चर, कोई फेमस जगह उनसे अवगत कराता है और उसे गांव का एक्सपीरियंस दिलाता है, वो आता है विलेज टूरिज्म है। ऐसे तू लोकल गाइड भी बन सकता है। वाह यार भाई, इसका मतलब तो ये बहुत अच्छा कोर्स है। लेकिन भाई एक प्रॉब्लम है। क्या? मैं कॉलेज ड्रॉप आउट हूँ, मतलब 12th पास। बड़ा मुश्किल है मेरे लिए। अरे तो भाई किसने कहा है कि तुझे बड़ी डिग्री चाहिए? तू 12th पास है ना, चलेगा। चलेगा? क्या सच में? हाँ भाई। तो बता ना भाई इस कोर्स को कैसे ज्वाइन किया जाए। एक मिनट रुक। अब गूगल खोल ये देख। तो सबसे पहले हम लोग www.iitf.gov.in पर जाएंगे और फिर वेबसाइट खोलने के बाद उस पर एक नोटिफिकेशन आता है, उसे क्लोज करेंगे और फिर हम राइट साइड में लॉगिन पर जाएंगे और यहाँ पर साइड में जाके आप अपनी सुविधा अनुसार हिंदी लेंगे उसका चुनाव भी कर सकते हैं। जैसे कि हमारा तो ये नियोग मार्कशीट या फिर पासपोर्ट, इन दोनों में से आप कुछ भी लगा सकते हैं। एड्रेस प्रूफ में आप आधार कार्ड, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, रेशन कार्ड इत्यादि हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन उनसे मांगे जाएंगे। अगर आप जैसे कि फोटोग्राफ, एज प्रूफ, एज प्रूफ में आपको जैसे कि 10th की मांग सकते हैं और अगर की मार्कशीट लगानी पड़ेगी। अब कास्ट सर्टिफिकेट प्रूफ में अगर आप SC ST की कैटेगरी में आते हैं तो आप अपना जाति प्रमाण पत्र लगाकर इस कोर्स को फ्री में कर सकते हैं। और अगर आप रीजनल लेवल गाइड हैं तो आप अपने लाइसेंस की कॉपी लगाकर इस कोर्स को फ्री में कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग इन प्रोग्रेस। चुनिंदा डिस्ट्रिक्ट और SC ST और जम्मू एंड कश्मीर और लेह के लोगों के लिए ये बिल्कुल चुनिंदा डिस्ट्रिक्ट, बस उसके लिए उन्हें वहां के निवासी प्रमाण पत्र देना होगा। और SC ST और रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते हैं। अब यहां पर रजिस्ट्रेशन विंडो खुलेगी तो सबसे पहले हम अपना यूजर नेम डालेंगे, फिर उसके बाद पासवर्ड डालेंगे, लोगों ये बस उसको आसिफ देना हो और उसके बाद हम रजिस्ट्रेशन पर फिर उसके बाद पासवर्ड डालेंगे, फिर अपना नाम। मैं ये आप सबको बताना चाहूंगी, वीडियो था ये IITFC के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस का वीडियो था कि किस तरीके से इसकी रजिस्ट्रेशन प्रणाली है और आप सब लोग जो भी इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहें इस तरीके से इसकी रजिस्ट्रेशन प्रणाली जो हमने दिखाई है उस प्रोसेस से फॉलो कर सकते हैं। इस कार्यक्रम को अब हम आगे बढ़ाते हैं और मैं इसके लिए डॉक्टर मोनिका प्रकाश, डीनेटर IITFC प्रोग्राम से अनुरोध करूंगी कि वे इसके बारे में हमें और अवगत कराएं। डॉक्टर मोनिका प्रकाश। नमस्कार। मंच पर आसीन विशिष्ट अतिथिगण व सभागार में विराजे मेरे सहभागियों और सहयोगियों, आप सबका आभार। मैं कोऑर्डिनेटर IITFC आप सभी का IITTM के परिसर में दिल से स्वागत करती हूँ। सर्वप्रथम आप सबको अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर हार्दिक शुभकामनाएं। इट इज इंडीड माय प्लेजर एंड ऑनर टू प्रेजेंट इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर सर्टिफिकेट प्रोग्राम बिफोर यू। IITFC स्टार्टेड इट्स जर्नी 2018, द ईयर व्हेन इट बिकेम द ड्रीम प्रोजेक्ट ऑफ आवर ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। This futuristic digital initiative was launched a year ahead of UNWTO Online Academy. इस सर्टिफिकेट प्रोग्राम के माध्यम से पर्यटन के उस गैप को भरे जाने का प्रयास था जो बढ़ते पर्यटक के स्वरूप से और रीजनल टूरिस्ट गाइड्स की वजह से गहरा रहा था। To address the issue, Ministry of Tourism initiated the idea of program which can address the concerns of the tourism stakeholders. IITTM feel fortunate to be a part of the future digital initiative. I take immense pride in sharing that the entire exercise of conceptualizing, executing and monitoring of IITFC program is being done by IITTM. Right from the creation of e-courses to management of LMS to conduction of online examination to the online training program, each and every activity of it is being conducted by IITTM. This course is unique for its feature of being available from anywhere, anytime, at the pace of candidate's choice. Its bilingual content makes it accessible through various devices. Pan-India registration of people from all areas, from all ages, speaks about its success and acceptance in masses. Sir, I would just like to tell you that right now the registration numbers have gone up 7,500.
I'm also happy to share that two online examinations have already been conducted, and the third one is to come in the next month. Today, 8th March, being recognized as the International Women's Day, it also marks the beginning of new chapter of tourism services. The announcement of successful first batch of IITFC students will be shortly made by Honorable Minister of Tourism. The most unique, attractive, one of its kind feature of IITFC, e-marketplace, will also be launched today. But there is much more to go and in the future. Besides content development in basic and the refresher course, we aim to launch the advanced courses in adventure, heritage, language to start with. Massive promotional exercises will be definitely made to make this Ministry of Tourism initiative a huge hit. We are sure that IITTM will leave no stone unturned to make tourism to new heights. We did not even stop. I'm talking of the IITTM family. We did not even stop during the global worst adversity, when the life was put to halt. But I'm happy to say my dedicated team of IITTM brought IITFC dream into reality. We look forward for cooperation from all existing fraternity to help and make this program a huge success. We request for your guidance to your incumbents in the field of tourism and their expertise. Before I just go off, I would just like to congratulate once again. A very hearty congratulations to all the successful certificate holders. Wishing you all the best in the future endeavors. Thank you so much. Jai Hind. Thank you so much, ma'am. ये हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात है कि IITFC एवं IITG प्रोग्राम के तहत हमारे पास 1593 IITFC एवं 1457 IITG हैं, जो कि हमारी ई मार्केट प्लेस पोर्टल पर जो आज उद्घाटन है, जिसका आज लॉन्च है, उस पर रजिस्टर्ड है. मुझे बताते हुए अत्यंत खुशी हो रही है कि उनमें से इस कार्यक्रम में हमारे संग 19 RLGs साक्षात रूप से जुड़े हैं और बाकी सब ऑनलाइन पढ़ाते हुए. मैं IITFC ई मार्केट प्लेस पोर्टल कोऑर्डिनेटर डॉक्टर साबिर हुसैन जी से अनुरोध करती हूं कि वह हमें ई मार्केट प्लेस पोर्टल के बारे में और जानकारी दें. डॉक्टर साबिर हुसैन सर, प्लीज. थैंक यू कामाक्षी. नमस्कार. रेवड यूनियन मिनिस्टर फॉर टूरिज्म कल्चर एंड डोनर श्री जी किशन रेड्डी सर, ऑनरेबल यूनियन मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी इन एब्सेंस, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर सिविल एविएशन श्रीमान ज्योतिरादित्य सिंधिया जी फॉर हिज वर्चुअल प्रेजेंस, ऑनरेबल स्टेट मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म एंड डिफेंस श्री अजय भट्ट जी, ऑनरेबल टूरिज्म मिनिस्टर ऑफ मध्य प्रदेश श्रीमती उषा ठाकुर जी फॉर हर वर्चुअल प्रेजेंस, ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ग्वालियर श्री विवेक नारायण सेजवालकर जी, एस्टीम्ड एडिशनल डायरेक्टर जनरल श्रीमती रूपिंदर ब्रा मैम, अदर ऑफिशियल्स ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म कल्चर, इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट गाइड्स and Incredible India Tourist Facilitators present physically and virtually, representatives of print and electronic media, respected guests on and off the dais, ladies and gentlemen, I am privileged to give a brief on this occasion on IITFC e-marketplace, a novel venture of Ministry of Tourism, Government of India, to bring together all the tourist guides and tourist facilitators of this country under one umbrella electronically, and facilitates them to access the foreign and domestic tourist visitors. The portal is developed by IITTM with technical assistance from Girnarsoft, our technical partner. The objective of these portals are creation of employment through Make in India initiative, homegrown solutions as per our dream of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji.
deliver a unique and consistent travel experience to differentiate against competitors, be prepared for next generation travel experience, to stay competitive in a digital world and have better control, help deliver a personalized and consistent customer experience, empower Ministry of Tourism to have better control over tourism in India. The current advantage of this portal, a unique online Incredible India Tourist Facilitator Certificate Program with great outreach, an online learning management system, you can learn at your pace at any time with different devices, an online evaluation and certification portal, a robust institution like IITTM enriching and improving the program. Government of India is monitoring this revolutionary idea under the Incredible India Initiative. Future actions we envisage are destination database expansion, covering small cities, villages, and even the uncovered destinations of India, real-time booking of guides and facilitators via e-marketplace platform, feedback system integration within platform for two-way rating sharings, launch of mobile applications to ease users, guides, and facilitators to have easy access to the platform at any time and possibly anywhere, marketing strategy and promotion and search engine optimization on and off in the platform. This is a novel idea. Under direct supervision of ADG ma'am, we are going ahead with this e-marketplace. Now I'll request the technical team to run the navigation video of the portal so that Honorable Minister Sir and other dignitaries can have a brief idea about the portal. थैंक यू वेरी मच सर. अब मैं मंच आसीन अतिथिगणों से अनुरोध करती हूं कि वह हमारी ई मार्केट प्लेस पोर्टल के सॉफ्ट लॉन्च के लिए मैं प्रियंका जी को आमंत्रित करूंगी और मैं माननीय मंत्री महोदय से अनुरोध करूंगी कि वह एक क्लिक करके हमारी पोर्टल को लॉन्च करें. Thank you very much, sir. Thank you to all the dignitaries on stage for launch of e-marketplace portal. अब मैं टेक्निकल टीम से अनुरोध करूंगी कि वह ई मार्केट प्लेस पोर्टल की वीडियो को चलाकर सारे प्रणाली से अवगत कराएं. भारतीय पर्यटन उद्योग के लिए यह गर्व की बात है कि जहां एक तरफ पिछले दो वर्षों में हमने बहुत कुछ खोया है, वहीं इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर एवं इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट गाइड के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत हमें 1440 रीजनल लेवल गाइड्स मिले जिन्होंने इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट गाइड प्रोग्राम को सफलतापूर्वक पूर्ण किया और इसी प्रोग्राम के तहत हमें 1593 इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर मिले. यह सभी 3033 टूरिस्ट फैसिलिटेटर एवं गाइड्स हमारी ई मार्केट पोर्टल पर रजिस्टर हो चुके हैं. इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट
ई मार्केट पोर्टल भारत का पर्यटन क्षेत्र में अपने आप में अनूठा प्रयास है, जिसके द्वारा दुनिया के किसी भी कोने में बैठा हुआ पर्यटक हमारे टूरिस्ट गाइड या फैसिलिटेटर को सीधे संपर्क कर सकता है एवं उसकी सुविधाओं को, उसकी सर्विसेज को डायरेक्ट बुक भी कर सकता है। यह पोर्टल हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों भाषाओं में उपलब्ध है। इस पोर्टल में हर एक गाइड का प्रोफाइल मिलेगा, जिसके द्वारा पर्यटक अपने पसंद के हिसाब से गाइड चुन सकेगा। इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर की है पोर्टल न केवल भारतीय पर्यटन को हर घर घर पहुंचाएगी, बल्कि यह रोजगार के नए अवसर भी प्रदान करेगी। खास तौर पर पर्यटन से जुड़ी महिलाएं जो कि अपने उपलब्ध समय अनुसार पर्यटन क्षेत्र में कार्य करना चाहती हैं, उनके लिए यह मील का पत्थर साबित होगा। इस पोर्टल में देश के सभी पर्यटक स्थल चिन्हित हैं, जिसके कारण भारतीय पर्यटन विश्व मानचित्र पर अंकित होगा। इस पोर्टल के द्वारा कई अनगिनत नए पर्यटक स्थल भी उभर कर पर्यटन मानचित्र पर आएंगे। इसी के साथ पर्यटक इस पोर्टल के जरिए कई नए अनुभवों का भी आनंद उठा सकते हैं। कई इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट गाइड एवं फैसिलिटेटर्स पर्यटकों को होम स्टेज, स्थानीय खान पान, कला संस्कृति, लोक नृत्य, लोक संगीत आदि का अनुभव भी कराएंगे। इस पोर्टल के जरिए पर्यटक नए पर्यटन स्थलों की आइटनरी भी चुन सकते हैं। यही नहीं, इस पोर्टल पर पर्यटन में शौक रखने वाले लोग कई ब्लॉग्स का भी आनंद उठा सकते हैं। इस पोर्टल के ब्लॉग सेक्शन में कई टूरिज्म ब्लॉग पढ़ने को मिलते हैं, जो एक पर्यटक को नित नई घूमने की जगहों को चुनने में मदद करता है। इस पोर्टल के कॉन्टैक्ट अस के जरिए पर्यटक कभी भी अपना संपर्क सीधे साध सकते हैं। यह कहना गलत नहीं होगा कि भारतीय पर्यटन आने वाले समय में सबसे बड़ा रोजगार उत्पन्न करने का सेक्टर बन सकता है। आइए हम इस पोर्टल के जरिए थैंक यू टेक्निकल टीम। आया समय उठो तुम नारी, युग निर्माण तुम्हें है करना, आजादी की खुदी नींव में तुम्हें प्रगति के पत्थर है भरना। इन्हीं पंक्तियों के साथ मुझे ये बताते हुए प्रसन्नता हो रही है कि आज हमारे देश की 75 IITF और IITG महिलाएं भी हमारे संग जुड़ी हुई हैं। हालांकि उनके मन में बहुत कुछ है बोलने के लिए, लेकिन समय सीमा के देखते हुए हमने उनके भावों को एक वीडियो में कैप्चर कर लिया है। अब मैं मंच आसीन अतिथियों की आज्ञा से टेक्निकल टीम से अनुरोध करूंगी कि वे IITFC की वीडियो को हम सबके सामने प्रस्तुत करें। हेलो एवरीवन, माय नेम इज शिपाली शर्मा, आई एम फ्रॉम दिल्ली। आई एम बीना बोहरा, लिविंग एट चित्तौड़गढ़ फोर्ट। नमस्ते, आई एम विजेता दवे फ्रॉम जूनागढ़। गुड डे ऑल, आई एम मिताली शर्मा फ्रॉम दिल्ली। माय नेम इज रचना महरनोश केरावाला फ्रॉम अहमदाबाद गुजरात। हाय, माय सेल्फ रम्या केआर, आई एम बेसिकली फ्रॉम एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट ऑफ केरला, द गुड जोन कंट्री। नमस्ते, माय नेम इज प्रभात कुमार सेठी, आई बिलोंग टू कोरापुट डिस्ट्रिक्ट फ्रॉम ओडिशा स्टेट। माय नेम इज श्रुति बिस्वास, आई एम फ्रॉम कोलकाता वेस्ट बंगाल। मेरा नाम शशिकांत द्विवेदी है, मैं दिल्ली में रहता हूं। माय नेम इज मीशा कामत and I'm from the city of Mumbai on the western coast of Maharashtra. Myself, Mr. Banwar Singh Sekhawat, tour guide. I'm from Jodhpur, Rajasthan. My name is Namrata Kumari. I'm from Rajgir, a beautiful city in Nalanda district, Bihar state. Hello, my name is Izzy Daya. I'm from Haryana. Myself is Kovardhan Singh, Jaipur, Rajasthan. Myself, Dipendra Singh. I am from Bikaner, Rajasthan, the land of kings. I am Aditi Rathore, a professional tarot card reader from Udaipur, Rajasthan. Myself, Ambeshwari Mishra. I am from Khajuraho. चलाया गया twist facilitator course बहुत ही बढ़िया था. Grown up and the way of communication and the way I present things have been fine tuned because of this training sessions. I come to explore the hidden secret and tourism prosperity of our country. How to tackle the problems which I face in the tour. Thank you. Khamma gani. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Thank you so much for this brilliant opportunity. Thank you. Thanks, Administrator, IITFC. Thank you, technical team. यह वीडियो देख के आपको लगा होगा कि हमारे IITG और IIT
एफसी दोनों ही कैंडिडेट कितने आतुर हैं फील्ड में उतरकर काम करने के लिए। और इसी के संग में एक छोटा सा पीस ऑफ इंफॉर्मेशन माननीय को देना चाहूंगी, हमारे संग मध्य प्रदेश पर्यटन मंत्री श्री उषा ठाकुर जी जुड़ गई हैं, ऑनलाइन वो जुड़ चुकी हैं और इस कार्यक्रम में उनका बहुत बहुत स्वागत है। आईटीटीएम परिवार मैडम आपका बहुत बहुत स्वागत करता है। आईटीटीएम अपने छात्रों को नए कार्यों में जुड़ने के लिए हमेशा तत्पर रखता है और इसी श्रृंखला में लीडिंग लेडी इन इंडियन टूरिज्म एडीजी श्रीमती रुपिंदर बरार मैम और वर्चुअल प्रेजेंस में श्रीमती उषा ठाकुर मैम के प्रेजेंस में हम आज आईआईटीटीएम विमेन क्लब का शुभारंभ करने जा रहे हैं। मैं मैडम से अनुरोध करूंगी कि वे हमारी विमेन क्लब्स की सदस्यों को टी शर्ट भेंट कर उनमें ऊर्जा व उत्साह का संचार करें। मैं विमेन क्लब की मेंबर्स से अनुरोध करूंगी कि वे एक साइड से लाइन से आए, पंक्ति में आए और मैडम से अपनी टी शर्ट ले। इतनी क्या सुनने की बात है? अरे बाउंसर कहाँ है? लाइट वाला को बोला तालियों से इनका उत्साह वर्धन करिए। आज हमारे लिए गर्व की बात है कि माननीय मंत्री महोदय के प्रेजेंस में हमारे विमेंस क्लब का उद्घाटन श्रीमती रुपिंदर बरार मैडम ने किया। थैंक यू वेरी मच। मंचासीन अतिथि गणियों को पुनः एक बार धन्यवाद। हमारी भारतीय धार्मिक विरासत ने हमें युगों युगों से एक दूसरे के साथ जोड़ रखा है। आईआईटीटीएम ने एक छोटा सा प्रयत्न किया है और भारतीय धार्मिक विरासत के कुछ अंशों को आईटीटीएम ने कॉफी टेबल बुक के रूप में सबके सामने प्रस्तुत करा है। मैं माननीय मंत्री महोदय, माननीय राजमंत्री महोदय, श्री विवेक शेजवलकर सर, माखेजानी सर और बरार मैडम से अनुरोध करूंगी कि वे टेंपल हेरिटेज ऑफ इंडिया बुक का विमोचन करें। मैं रामा सर और रमेश सर से अनुरोध करूंगी, डॉक्टर रमेश देवरा और रामकृष्ण कोंगला, जिनकी मेहनत इस बुक में दिखती है, कि वे भी स्टेज पे आए प्लीज। मैं स्टूडेंट्स से अनुरोध करूंगी कि वह कार्यक्रम की गरिमा बना के रखें। ये सारे पोस्टर्स आईटीटीएम में जगह जगह लगे भी हुए हैं, आप सब लोग आईटीटीएम परिसर घूमते हुए इन सबका आनंद भी उठा सकते हैं।
बहुत धन्यवाद। आज हमारे बीच बर्ड एकेडमी के से विनीता जी और निधि मैडम मौजूद हैं, जो कि IITFC के पार्टिसिपेंट्स को सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग प्रदान करने में हमारे मदद करेगी। मैं मंचासीन अतिथि गणों से अनुरोध करूंगी कि वे बर्ड एकेडमी को लेटर ऑफ इंटेंट प्रदान करें। Thank you very much. अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर हमारे बीच एक ऐसी महिला मौजूद है जिन्होंने अपनी कार्य निष्ठा से पर्यटन को एक नया स्वरूप दिया है। हमेशा हम सभी को पथ प्रदर्शन करने वाली महिला ADG टूरिज्म श्रीमती रुपिंदर बरार मैडम से अनुरोध है कि वे मंच पर आके अपना हम सबको पुनः हौसला बढ़ाएं। Respected Union Minister of Tourism, Culture and Donor, Shri G. Kishan Reddy Ji, I think this program would have been so incomplete without you, sir. So thank you so much for coming, even though you have such a busy schedule. So I think one round of clap for him, definitely. And our very respected Minister of State for Tourism and Defence, Shri Ajay Bhatji, who also deserves a round of clap, guys. सर, आप दोनों की इस समय उपस्थिति से जो हम सबको प्रेरणा मिली है, आई थिंक दैट इज गोइंग टू टेक दिस प्रोग्राम फॉरवर्ड। इस पूरे प्रोग्राम में जो एनर्जी अब आएगी, आई एम श्योर कुछ अलग होने वाली है। मंच पर उपस्थित और मंच के अलावा जुड़े हुए बहुत सारे गणमान्य व्यक्ति हमारे साथ वर्चुअल स्टेज पे जुड़े हुए मंत्रीगण, श्रीमती उषा ठाकुर जी, श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, हमारे पास रिकॉर्डेड मैसेज के थ्रू ब्लेसिंग्स हैं, वेरी रिस्पेक्टेड कैबिनेट मिनिस्टर श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी। तो इतना ज्यादा स्वभाव हम, मैं कहूंगी, हमारा है कि हमें इतने बड़े औहदे से लोगों की हमें आज ब्लेसिंग्स मिल रही है। सो सबको हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। ये कार्यक्रम कब शुरू हुआ और आज इसने कहाँ पर आके ये मोड़ लेना था, ये विजन है हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की एक डिजिटल इंडिया को आगे लेकर जाने की, और उस विजन का हिस्सा बना ये पूरी सोच जब उन्होंने ये कहा 2017 में कि इंडिया को दिखाने का कोई एक तरीका नहीं हो सकता, कोई एक जगह नहीं हो सकती, क्योंकि भारत है ही इतना विशाल और उसमें इतना कुछ है दिखाने दर्शाने के लिए। तो उसके लिए आप लोग मंत्रालय में कुछ सोचें। तो इससे पहले कि मैंने ज्वाइन किया था, उससे पहले ही ये विजन मिनिस्ट्री में शुरू किया गया था काम, लेकिन जिस रूप में आज ये है, जिसके लिए हम सब बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे अपने माननीय मंत्री जी को, बिकॉज इनके ज्वाइन करने के बाद पिछले कुछ महीनों में भी जिस स्पीड में इस पूरे कार्यक्रम ने पकड़ा, वो आप सबको मालूम है। तो इसलिए अब इसमें आगे क्या करना है, मैं सर को उसके बारे में थोड़ा सा देना चाहूंगी, क्योंकि काफी आइडिया आप दे चुके हैं ऑलरेडी।
आप सबको मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि हमारे माननीय मंत्री जी रेड्डी सर ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स लीड करते हैं एम्प्लॉयमेंट को लेकर भी, और सर आपको शायद ध्यान होगा आपने लीड की थी वो मीटिंग जहाँ पे अभी आप पर्यटन मंत्री नहीं थे, और यही प्रेजेंटेशन तब भी दिखाई गई थी क्योंकि तब ये अभी स्वरूप ले रही थी कि इसको आगे लेकर कहाँ जाना है, और आज इसकी सर के ही हाथों से इसका उद्घाटन हुआ है, यहाँ पे आके रुकी है। अब एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी कैसे क्रिएट करनी है, सर जैसे आपने देखा इसमें कोई मैक्सिमम एज नहीं है, अभी जो थोड़े से प्रोफाइल्स हमने इस वीडियो में देखे छोटे बच्चे भी थे, बड़े भी थे, लेडीज भी थी, कुछ पढ़े लिखे, ज्यादा पढ़े लिखे, कम पढ़े लिखे, हर तरह के स्तर के लोग थे इसमें। इसमें दूसरी जो बहुत अच्छी चीज निकल के आ रही है टाइमिंग, अगर आप चाहें कि आप मंडे से फ्राइडे कहीं काम करते हैं या पढ़ते हैं, आप केवल सैटरडे या संडे को भी इसके थ्रू काम कर पाएंगे। आप ये जरूरी नहीं कि यही सिर्फ प्रोफेशन करें, ये भी हो सकता है कि आप साथ साथ में कोई और प्रोफेशन करते हो, आप डॉक्टर हो सकते हैं, आप इंजीनियर हो सकते हैं, आप टीचर हो सकते हैं फिजिक्स के, लेकिन आपका शौक हो सकता है कि आप अपने रीजन को, अपने सभ्यता को, अपनी संस्कृति को अपने तरीके से दिखाना चाहते हैं। तो ये जो ई मार्केट प्लेस है इसका सबसे बड़ा जो हमारे हिसाब से एक विजन जो चेंज करेगा, और जहां पे कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने चाहा था कि ये विजन जाए, हमें बहुत खुशी है आज उस विजन को एक शेप देते हुए, और आगे मान के चलेंगे कि ये गेम चेंजर होगा। अब एक सवाल ये उठा था कि 8 मार्च को ही इसको क्यों लॉन्च किया जा रहा है, इंटरनेशनल विमेंस डे पे क्यों लॉन्च किया जा रहा है, क्योंकि इसमें तो सब जुड़ सकते हैं, पुरुष भी लड़के भी, तो केवल महिलाओं की बात क्यों? इसका हम आपको ये कहना चाहते हैं इसके बारे में कि महिलाओं के लिए जिस तरह से इसके थ्रू अपॉर्चुनिटीज निकल के आएंगी वो अद्भुत होंगी, उसके कुछ क्या विशेष कारण है वो अलग से आपको बताएंगे, माननीय मंत्री जी भी अपने भाषण में कुछ आपको बताएंगे, पर मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि आप अपने घर में बैठ के इस प्रोग्राम को कर सकते हैं, ऑनलाइन ही पढ़ाई है, ऑनलाइन ही इम्तहान है, उसके बाद आप अपने समय के हिसाब से अगर आपकी कोई पारिवारिक जिम्मेदारियां हैं आप उनको भी निभाते हुए भी ये कर सकते हैं साथ साथ, ये बहुत बड़ी बात है महिलाओं के लिए क्योंकि वो होम मेकर भी हैं, उनके और बहुत से रोल्स भी रहते हैं, इसलिए इम्पोर्टेंट है कि एक फ्लेक्सिबल मोड में आप अपने आप को ई मार्केट प्लेस में अपना प्रोफाइल डाल पाएंगे और कहेंगे कि ठीक है मेरे बच्चे अगर 8 से 2 बजे तक स्कूल जा रहे हैं मैं उतना ही समय अपनी सर्विसेज ऑफर करूंगी एज अ गाइड। तो ये बहुत ज्यादा मैं कहूंगी अपॉर्चुनिटीज का एक प्लेटफॉर्म होने वाला है। और दूसरी और अंत में एक बात जो कहना चाहूंगी कि हालांकि आज हम ई मार्केट प्लेस के पोर्टल को लॉन्च कर रहे हैं तो ऐसे लग रहा है कि हम कोई काम खत्म कर रहे हैं, पर एक्चुअली काम की अब शुरुआत है और आप सबका साथ इसमें चाहिए होगा इसको आगे लेकर जाने के लिए, ताकि इंटरनेशनल वुमेन्स डे 2022 हम सभी के लिए, इनक्रेडिबल इंडिया के लिए और इनक्रेडिबल इंडिया की इनक्रेडिबल औरतों के लिए, बच्चियों के लिए, माओं के लिए, बहनों के लिए एक बदलाव का साल शुरू हो। धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद मैम। हमारे बीच यूनियन मिनिस्टर फॉर सिविल एविएशन श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी वर्चुअल रूप में जुड़ गए हैं। सर आईटीटी परिसर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत बहुत धन्यवाद। सर मैं आपसे अनुरोध करूंगी कि आज हमारे बीच माननीय मंत्री महोदय, हमारे पर्यटन मंत्री महोदय, संग में हमारे राज्य रक्षा एवं पर्यटन मंत्री महोदय बरार मैडम, हमारे विवेक नारायण जी सब उपलब्ध हैं, और संग संग हमारे IITF और IITG के पार्टिसिपेंट्स भी जुड़े हुए हैं। ओके सर वेलकम टू इंडिया फ्रॉम ऑल ऑफ अस। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सर से मैं माइक उपलब्ध करवा देती हूँ, एक सेकंड। सर को माइक दीजिए। हमारे बड़े भाई ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को एक सक्सेसफुल मिशन के साथ मैं
वेलकम टू इंडिया बताना चाहता हूँ, धन्यवाद भी देना चाहता हूँ सभी भारत के जनता के ओर से। जैसा प्राइवेट सेक्टर के, गवर्नमेंट सेक्टर के जितने भी एविएशन का जो जितने भी मार्ग हो सकता है, सबके द्वारा यूक्रेन से सक्सेसफुली मिशन कंप्लीट करते हुए आए हैं। मैं फिर एक बात हमारे डिपार्टमेंट के टूरिज्म सेक्टर की ओर से भी ज्योतिराज जी को स्वागत करता हूं, धन्यवाद भी देता हूं। थैंक यू वेरी मच सर। मैं माननीय केंद्रीय मंत्री नगर विमानन श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी से अनुरोध करूंगी कि वे दो शब्द कह के हम सभी का संबोधन करें। जो मर्जी है उतना बोल दीजिए। मंच पर आसीन हमारे साथ मेरे भाई किशन रेड्डी साहेब, अजय भट्ट जी, हमारे क्षेत्र के सांसद आदरणीय शेजवलकर साहेब, उषा ठाकुर जी, मंच पर आसीन समस्त महानुभव और दर्शकगृह में उपस्थित समस्त ग्वालियर और आसपास से आए हुए सभी साथीगण और वर्चुअली जुड़े हुए भी हजारों की संख्या में हमारे सभी साथीगण, प्राथमिक तौर पर मैं स्वागत करना चाहता हूं किशन रेड्डी जी का और अजय भट्ट जी का। हमारी कला और संस्कृति की विरासत से परिपूर्ण मध्य प्रदेश और ग्वालियर चंबल की माटी पर, जिस ग्वालियर नगरी ऋषि गालब की नगरी में आज हमारे दोनों मंत्रीगण उपस्थित हैं, जिसका एक बहुत पुराना इतिहास और एक ऐसा इतिहास जो शायद केवल राष्ट्र में नहीं लेकिन विश्व स्वरूप एक इतिहास सदैव ग्वालियर का एक गौरवणीय विकास सदैव रहा है। आज का ये दिवस इसलिए भी महत्वपूर्ण है, किशन जी अवस्था में बैठे हुए हैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टूरिज्म एंड ट्रैवल मैनेजमेंट, जिस संस्था की स्थापना मेरे पूज्य पिताजी ने की जब वे पर्यटन मंत्री थे भारत सरकार में, तो मेरे लिए एक भावनात्मक पहल भी है क्योंकि इस संस्था की नींव और इस संस्था की एक एक उसकी देख रेख और उसकी रूपरेखा, उन्होंने तो आज ये संस्था एक भव्य रूप धारण कर चुकी है, एक ऐसी संस्था बन चुकी है जो मध्य प्रदेश की गौरव नहीं लेकिन पूरी देश की गौरव बन चुकी है। और आज आप दोनों महानुभव हमारे ऐतिहासिक नगरी में उपस्थित हैं, इस संस्था में उपस्थित हैं, ये हमारे लिए भी एक बहुत महत्वपूर्ण पल ग्वालियर के। आज जो कार्यक्रम आपने निर्धारित किया है, किसी भी देश यतिशोक्ति नहीं होगी अगर हम कहें कि रीढ़ की हड्डी के रूप में रूप धारण करती है, और उसी के साथ साथ पर्यटन और नागर विमानन क्षेत्र भी दोनों एक ही सिक्के के दो पहलू, एक के बिना दूसरा चल नहीं सकता, और इसलिए जो एक तालमेल और मधुरता का संबंध होनी चाहिए इन दोनों मंत्रालयों में, मुझे इस बात की बेहद खुशी है कि ये दोनों क्षेत्र नागर और पर्यटन केवल पर्यटन के दृष्टिकोण से नहीं लेकिन रोजगार के दृष्टिकोण से भी बहुत प्रभावशाली होते हैं किसी भी देश में। उदाहरण के तौर पे मैं बताना चाहता हूं कि जहां नागर विमानन क्षेत्र में आर्थिक मल्टीप्लायर 3.25% होता है, मतलब जो 1 रुपए का निवेश होता है नागर विमानन मंत्रालय में उसका करीब करीब
3.25 रुपए की ग्रोथ आउटपुट होती है, और वैसे ही जो रोजगारी का मल्टीप्लायर है नागर विमानन क्षेत्र में जो 100 रुपए का निवेश होता है उससे करीब करीब 610 प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रोजगार के अवसर उत्पन्न होते हैं। और यही स्थिति है पर्यटन के क्षेत्र के साथ। और ये अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर मैं कहूं कि पर्यटन का क्षेत्र सबसे महत्वपूर्ण होता है रोजगार के अवसर उत्पन्न करने में। प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष मिलाकर जो 1 रुपए का निवेश होता है, 1 रोजगार का अवसर पर्यटन के क्षेत्र में उत्पन्न होता है, उससे करीब करीब 8.5 अप्रत्यक्ष रोजगार के अवसर पर्यटन क्षेत्र से निर्मित होते हैं। तो किसी भी देश के लिए ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण मैं कहना चाहता हूं कि केवल शहरों को जुड़ाना, केवल पुरातत्व विभाग जो हमारे भारत सरकार का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है, जिसका काम रेड्डी साहब मैंने स्वयं अपने 20 साल के कार्यकाल, जनसेवा के कार्यकाल में देखा है, और अद्भुत कार्य पुरातत्व विभाग करती है। जिस तरीके से संरक्षण करना, जिस तरीके से जीर्णोद्धार करना, जिस तरीके से पुरानी समृद्धि और पुरानी क्षमता को दोबारा उजागर करना, और जिस बारीकी से काम होती है पुरातत्व विभाग के साथ, आपके कई अफसरों के साथ, एक सांसद के रूप में मैंने बहुत गहराई से काम किया है। उदाहरण के तौर पे जैसे आपके मोहम्मद साहब हैं पर्यटन पुरातत्व विभाग के, जहां चंदेरी में हमने बहुत सारा कार्य किया। तो एक भाग होता है शहरों को जुड़ाना, दूसरा भाग होता है उन शहरों में अधोसंरचना पैदा करना, पर तीसरा भाग जो सबसे महत्वपूर्ण है, जो हृदय या आत्मा इस पूरे अनुभव का होता है, उस विषय को आज आप एक नया रंग, एक नई रूपरेखा देने जा रहे हैं। इनक्रेडिबल इंडिया टूरिस्ट फैसिलिटेटर सर्टिफिकेट प्रोग्राम के तहत जो आज 3000 से अधिक प्रतिभागियों को हम लोग इस सफलतापूर्वक ई मार्केट प्लेस के साथ जोड़ने जा रहे हैं। पहले तो मैं सभी को अपने तरफ से दिल के गहराइयों से अभिनंदन देना चाहता हूं और अभिनंदन करना चाहता हूं। ये बहुत महत्वपूर्ण पहल भारत सरकार और किशन रेड्डी जी और अजय भट्ट जी के द्वारा निर्मित की जा रही है, जहां सुश्री अबराज जी ने कहा कि खास करके महिलाओं के लिए, आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी है, तो सारी महिलाओं को मेरे तरफ से झुक के प्रणाम मैं करना चाहता हूं, और अपने तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं। पुरानी कहावत है हमारी संस्कृति में कि यत्र नारायस्तु पूजन्ते तत्र रमन्ते देवता, कि जहां महिलाओं का सम्मान होता है वहीं देवता विराजते हैं। और ये हमारी भारतीय पद्धति है, भारतीय संस्कृति है, भारतीय भाव है। और आज जब हम 75 महिलाओं को इस ई मार्केट प्लेस के साथ जोड़ने जा रहे हैं, जो सुश्री अबरार जी ने भी कहा कि महिलाओं को वो फ्लेक्सिबिलिटी देने की जरूरत है, और जिस तरीके से 3000 हमारे प्रतिभागियों को हम इस कोर्स के साथ जोड़ रहे हैं, उनके कौशल विकास के लिए ऑनलाइन प्रशिक्षण की जा रही है, सबसे महत्वपूर्ण मैं कहना चाहता हूं, क्योंकि देश में और विदेश में, इतिहास का मैं एक बहुत प्रेमी हूं, तो कई जगहों में मैं गया हूं, और जिस तरीके से वहां का टूरिस्ट गाइड आपको उस जगह का कहानी सुनाता है, उस जगह की इतिहास सुनाता है, उसके साथ जुड़े हुए पहलुओं को दोहराता है, उससे आपका दिल जीतने का काम वो गाइड करता है। तो ये प्रशिक्षण के आधार पर, ये ई मार्केट प्लेस के आधार पर, जो हम अपने गाइड्स को नॉलेज बेस उनकी बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं, और केवल नॉलेज बेस बढ़ाने का कार्य नहीं, लेकिन वही कहानी हम बड़े साधारण तौर से कह सकते हैं, और वही कहानी
मैं बहुत सारी भावनाएं ले लाकर अपने जितने भी दर्शक हैं उनके दिल को जीतने का काम भी हम लोग कर सकते हैं। और ये प्रशिक्षण जो हम देंगे इसमें, इससे भारत की संस्कृति, भारत की कला, भारत का इतिहास को उजागर करने का कार्य हम लोग कर रहे हैं। तो ये काम हड्डी पसली का केवल नहीं है, हड्डी पसली का काम तो किशन रेड्डी जी और हम करते हैं, चाहे हम शहरों को जोड़ रहे हैं, चाहे हम सुविधाएं बना रहे हैं, पर ये काम जो किया जा रहा है ये आत्मा को पूर्ण जीवित करने का कार्य किया जा रहा है, ये हृदय को पूर्ण जीवित करने का कार्य किया जा रहा है। और इसलिए दिल की गहराइयों से मैं साधुवाद और बधाई हमारे पूरे डिपार्टमेंट और हमारे दोनों मंत्रियों को मैं देना चाहता हूं। आज मैंने देखा कि आप सुबह किले के दौरे पे गए थे, हमारा ऐतिहासिक दुर्ग है, हजारों साल पुराना दुर्ग है। और एक ऐसा दुर्ग है जिसने कई राजघरानाओं को इस क्षेत्र में स्थापित होते हुए देखा है, और उन सभी राजघरानाओं ने अपना अपनी अपनी जो अनुभव है, अपनी पैठ है, उस इमारत में भी छोड़ी है। और कई ऐसे इन्वेंशंस उस दुर्ग पे हैं जो हजारों साल पहले थी, उदाहरण के तौर पर रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन फिजिक्स के प्रिंसिपल पे 6 माले नीचे बेसमेंट तक लाइट पहुंचती है उस दुर्ग में। एक पुराना इंटरकॉम सिस्टम है जो आपने सुना होगा, जो आज के दूरभाष में हम लोग ये डब्बा उठाते हैं, वो डब्बा इस दुर्ग में हजारों साल पहले था। किस तरीके से गर्मी के महीने में एक एयर कंडीशन सिस्टम कमरे के बाहर लगा हुआ होता था। तो ये भारत की विशेषता, और कैसे इन विशेषताओं को हम लोगों को और हमारे सैलानियों को सुनाएं, उनको अवगत कराएं, ये हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। एक जरूर निवेदन आपसे मैं करना चाहता हूं कि जब ये प्रशिक्षण चल रहा है और ऑनलाइन चल रहा है, इसमें एक तो सूचना हम अपने सारे के सारे प्रतिभागियों को हम लोग दें, लेकिन सूचना के साथ डिलीवरी की स्टाइल में भी हम लोग उनका प्रशिक्षण करवाएं। और हमारे पास पुराने हमारे टूरिस्ट गाइड्स बहुत हैं जिनकी शैली, जो स्टाइल है कहानी बताने की, वो शैली मतलब अतुल्य है और दोबारा इतिहास में नहीं मिलने वाली। तो वो प्रशिक्षण उनसे भी हम लोग करवाएं, ये सॉफ्ट ट्रेनिंग, कि वही इतिहास अगर पूरी ब्लैंड वे से कहा जाए या पूरी रोमांचक तरीके से कहा जाए तो इफेक्ट बिल्कुल अलग होता है। आज के इस दिवस पर आप ग्वालियर आए, मैं आपके साथ रहना चाहता था, पर आज सुबह ही मैं रोमानिया से वापस आया हूं। हमारे सारे छात्र छात्राओं को सुरक्षित घर वापस लाने की जिम्मेदारी प्रधानमंत्री जी ने हम 4 मंत्रियों को दी थी। और आपको भी सूचित करना चाहता हूं कि 18,000 हमारे छात्र और छात्राओं को इन 5 देशों में से, रोमानिया, मोल्डोवा, हंगरी, स्लोवेकिया और पोलैंड, इन 5 देशों से करीब 80 जहाजों से हम लोग वापस लाने में सफल रहे हैं। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण हमारी जिम्मेदारी थी जिसका निर्वाह करने की हमने कोशिश की है। आज आप सब लोगों ने इतना समय ग्वालियर में बिताया, आप सबको दिल की गहराइयों से मैं धन्यवाद अर्पित करना चाहता हूं, और हमारे सभी 3,000 से अधिक प्रतिभागियों को दिल की गहराइयों से मैं बधाई देना चाहता हूं, और तालियों की गड़गड़ाहट से हम उनका उत्साह वर्धन करें, ये मेरा आप सब लोगों से विनम्र पूर्वक निवेदन है। बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की ओर से मैं हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर भाई ज्योतिरादित्य सिंधिया को हृदय से मैं धन्यवाद देता हूं, क्योंकि आज ही सुबह आए, बहुत मेहनत करके आए, एक मिशन से सक्सेसफुल आए, फिर भी हमारे डिपार्टमेंट का
इन्विटेशन पर आज समय लेकर इस कार्यक्रम में भागीदार हुआ है वर्चुअल, मैं उनको हृदय से फिर एक बार डिपार्टमेंट की ओर से धन्यवाद देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद सर। मैं पुनः IITM की तरफ से हमारे बीच मौजूद ऑनलाइन तौर पे मौजूद हमारे ज्योतिरादित्य सिंधिया सर को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ कि वे जैसा सर ने बोला बहुत हार्डवर्क कर बहुत सक्सेसफुल मिशन से आए लेकिन फिर भी हमारे संग जुड़े और हमारे IITFC और IITG पार्टिसिपेंट्स का उत्साह वर्धन किया। बहुत बहुत धन्यवाद सर। इस कार्यक्रम की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए मैं माननीय केंद्रीय मंत्री कृषि एवं किसान कल्याण श्री नरेंद्र सिंह तोमर जी जो कि हमारे संग ऑनलाइन जुड़े हुए हैं उनका एक रिकॉर्डेड मैसेज आया है और टेक्निकल टीम से अनुरोध करूंगी कि वे रिकॉर्डेड मैसेज हम सबके समक्ष प्ले करें। पर्यटन मंत्रालय के इस कार्यक्रम में आज हम सबके मध्य उपस्थित हमारे भारत सरकार के पर्यटन मंत्री माननीय श्री किशन रेड्डी जी, राज्य मंत्री माननीय श्री भट्ट साहब, इस अवसर पर उपस्थित सभी महानुभाव और पत्रकार मित्रों को मेरा नमस्कार है। मुझे प्रसन्नता है कि ग्वालियर के राष्ट्रीय पर्यटन संस्थान में पर्यटन पथ प्रदर्शकों के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का यह लॉन्च का अवसर है। इस अवसर पर मैं आप सबको अपनी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। मेरे लिए यह भी सौभाग्य का अवसर है कि श्रीमान रेड्डी साहब और श्रीमान भट्ट साहब आज ग्वालियर पर पधारे हैं। मैं ग्वालियर का रहने वाला हूं, इसलिए मेरा यह कर्तव्य है कि मैं अपने दोनों महानुभावों का स्वागत करूं। मैं ग्वालियर की जनता जनार्दन की ओर से अपने दोनों वरिष्ठ मंत्रियों का हृदय से बहुत बहुत स्वागत करता हूं, बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं। पर्यटन का क्षेत्र विकसित होना यह समय की मांग है। मुझे प्रसन्नता है भारत सरकार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में और किशन रेड्डी जी जैसे कुशल प्रशासक की अगुवाई में इस क्षेत्र में काफ़ी काम करने की कोशिश की जा रही है। पिछले दिनों में भी स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत हमारा पूरा चंबल में ककन मठ, मितावली, पढ़ावली, बटेश्वरा, शनि मंदिर, ग्वालियर और ओरछा तक का यह पूरा जो क्षेत्र है सम्मिलित किया गया था। लगभग 100 करोड़ रुपए की परियोजना इस पूरे परिक्षेत्र के लिए स्वीकृत की गई थी। उस दिशा में काफ़ी काम हुआ है। मैं उस समय ग्वालियर का सांसद था तो निश्चित रूप से इस दिशा में काम करते हुए मुझे भी बहुत प्रसन्नता हो रही थी। आज पर्यटन मंत्री जी का ग्वालियर में आगमन है, निश्चित रूप से उनका आगमन, उनका ग्वालियर में भ्रमण, ग्वालियर के लोगों से चर्चा और ग्वालियर के बारे में जो जानकारी अर्जित उनको होगी उसके परिणाम स्वरूप इस क्षेत्र में पर्यटन को और भी बढ़ावा मिलेगा, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है। आज पर्यटन का क्षेत्र रोजगार के अवसर भी सृजित करने वाला महत्वपूर्ण क्षेत्र है और इसलिए जो कार्यक्रम आज मंत्रालय के द्वारा संपन्न हो रहा है, राष्ट्रीय पर्यटन संस्थान जिसका आयोजन कर रहा है, ये रोजगार के अवसरों को भी सृजित करने में महत्वपूर्ण योगदान देगा।
आज जरूरत इस बात की भी है कि आमतौर पर पर्यटन से संबंधित पर्यटन स्थल विकसित हों, यह तो जरूरी है ही। उनकी और खोज की जा सकती है, इस पर भी काम करने की आवश्यकता है। लेकिन साथ ही साथ ग्रामीण और कृषि पर्यटन को बढ़ावा देना, यह भी आज की जरूरत है। कोशिश ये होनी चाहिए कि जो अवकाश का समय है उस समय हमारे लोग शहर से ग्रामीण क्षेत्रों में जाएं, ग्रामीण के जनजीवन को देखें, ग्रामीण क्षेत्र की आवश्यकताओं में उनका क्या योगदान हो सकता है इसको चिन्हित करने की कोशिश करें। कृषि के क्षेत्र में लोग कैसे काम करते हैं, कृषि के क्षेत्र की आवश्यकताएं, परेशानियां, कृषि के क्षेत्र का जीडीपी में योगदान, कृषि के क्षेत्र को और बढ़ावा देने के लिए क्या किया जा सकता है, इस दृष्टि से भी कृषि टूरिज्म बढ़ेगा तो निश्चित रूप से सरकार को सलाह का, सुझाव का फायदा होगा और हमारे लोग ग्रामीण जनजीवन से परिचित होंगे, उन्हें अच्छा भी लगेगा। जब वो गांव जाएंगे, खेती को देखेंगे, दोपहर का लंच किसानों के साथ करेंगे, गांव के खान पान से परिचित होंगे, तो निश्चित रूप से यह भी पर्यटन की दृष्टि से बड़ा रुचिकर हो सकता है। इस दिशा में किशन रेड्डी जी बहुत ही तत्परता के साथ, उन्होंने जब से मंत्रालय संभाला है काम कर रहे हैं। मैं लगातार उनके संपर्क में रहता हूँ, डोनर मिनिस्ट्री भी उनके पास है। मैं समझता हूँ डोनर मिनिस्ट्री में भी उन्होंने जितना काम कम समय में किया है वह बहुत ही प्रशंसनीय है। मेरे लिए ये सौभाग्य का विषय है कि ग्वालियर उनका आगमन हुआ है, लेकिन मैं उनके स्वागत के लिए वहाँ उपस्थित नहीं हो पाया, इसका मन में निश्चित रूप से रंज जरूर है। इस अवसर पर किशन रेड्डी साहब को दो प्रार्थनाएं मैं जरूर करना चाहता हूँ। अगर वो संज्ञान लेंगे तो इसका फायदा इस क्षेत्र को मिलेगा। एक तो ग्वालियर से 15 किलोमीटर की दूरी पर हमारा शनि मंदिर है। यह शनि मंदिर त्रेता युग का मंदिर है। मुगल काल में इस पूरे परिक्षेत्र में जब आक्रमण हुआ तो निश्चित रूप से बड़े बड़े जो मॉन्यूमेंट थे उनको तहस नहस किया गया, तोड़ा गया, जो मंदिर थे उनको खंडित किया गया। लेकिन आज भी हम देखेंगे तो काकनमठ जैसी इमारत आज भी हमें दिखाई देती है। मितावली का 64 योगिनी मंदिर आज भी लोगों के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। बटेश्वरा में शंकर जी के मंदिर की जो श्रृंखला है वो निश्चित रूप से सबके मन को लुभाती है। यह पूरा मतलब लगभग 20-22 किलोमीटर के परिक्षेत्र में ये सारी महत्वपूर्ण संरचनाएँ ग्रामीण क्षेत्र की हैं और इनका और इनको और विकसित करना जरूरी है। शनि मंदिर ये एक ऐसा स्थान है जिसमें प्रति शनिवार को हजारों लोग दर्शन करने के लिए जाते हैं। साल में 2 बार शनिश्चरी अमावस्या पड़ती है तो अमावस्या के दिन लगभग 5-6 लाख लोग पूरे देश से और दुनिया से इस मंदिर पर दर्शन करने के लिए आते हैं। इस मंदिर का सुधार, यहाँ पर अधोसंरचना का विकास, सौंदर्यीकरण ये किया जाना बहुत आवश्यक है। उसके कारण आध्यात्मिक पर्यटन को बहुत बल मिलेगा। मैंने उनके मंत्रालय को लिखा भी है, अगर वो प्रसाद योजना के अंतर्गत इस मंदिर को सम्मिलित कर लेंगे तो निश्चित रूप से यह मंदिर भी आध्यात्मिक पर्यटन बढ़ाने में बहुत मददगार होगा, बड़े रोजगार के अवसर खड़े होंगे। इसी प्रकार से मुरैना क्षेत्र में मैं जब पिछली बार सांसद था तो सांसद निधि के योगदान से पंडित राम प्रसाद विस्मिल जो हमारे अमर शहीद हैं उनके नाम पर एक संग्रहालय बनाया था। चंबल लगभग मध्य प्रदेश में 400 किलोमीटर बहती है, इसके आसपास
बहुत विशेष संरचनाएं हैं। चंबल में डॉल्फिन जैसी मछलियां हैं। आमतौर पर चंबल के 400 परिक्षेत्र को पूरा कोई घूम पाए इतना आमतौर पर समय नहीं होता है, इसलिए वहां पर एक संग्रहालय बनाया है। उस संग्रहालय में 400 किलोमीटर के भीतर जितनी भी चंबल की विशेषताएं हैं, जितने भी पुरातत्व महत्व के स्थान हैं, उन सबको उसमें दर्शाने की कोशिश की गई है। और एक घंटे के अंदर हम पूरे 400 किलोमीटर के चंबल के दर्शन उस संग्रहालय के माध्यम से कर पाते हैं। उसको भी और सुदृढ़ करने के लिए एक प्रोजेक्ट मंत्रालय में सबमिट किया गया है, उसको भी मंजूरी जल्दी मिलेगी तो निश्चित रूप से इस क्षेत्र को बड़ा फायदा होगा। मैं इस अवसर पर पुनः किशन रेड्डी साहब का, भट्ट साहब का हृदय से स्वागत करता हूं और इस कार्यक्रम की सफलता के लिए अपनी ढेर सारी शुभकामनाएं आपको अर्पित करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत। बहुत बहुत धन्यवाद सर। टेक्निकल टीम को भी बहुत बहुत धन्यवाद। मैं माननीय केंद्रीय मंत्री नगर विमानन श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जी से आग्रह करना चाहूंगी कि वे हमारे संग आगे भी कार्यक्रम में जुड़े रहें। इस कार्यक्रम की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए हम अब उस घड़ी पे आ गए हैं जिसके लिए हम और हमारे संग कई RLGs और हमारे संग कई IITFC कैंडिडेट्स से जुड़े हुए हैं। और इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं हमारी टेक्निकल टीम से अनुरोध करूंगी कि वे IITFC और IITG के सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी के लिए मंच आसीन अतिथिगणों को टैब प्रदान करें। सर, मैं आपको बताना चाहूंगी कि आपके द्वारा आज एक क्लिक पर हमारे करीबन 3050 IITF एंड IITFG सर्टिफिकेट पार्टिसिपेंट्स को पहुंचेंगे। मैनी कंग्रेचुलेशंस आप सभी को, बहुत बहुत बधाई। बहुत बहुत धन्यवाद। इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मैं माननीय सांसद महोदय श्री विवेक नारायण शेजवलकर जी से अनुरोध करती हूं कि वे मंच पे आकर दो शब्द कहें। IITM में आयोजित इस गरिमामय कार्यक्रम में हम सबके बीच मुख्य अतिथि के रूप में विराजमान भारत सरकार के पर्यटन मंत्री माननीय श्री जी किशन रेड्डी जी, हमारे राज्य मंत्री माननीय अजय जी मंचासीन, हमारे भारतीय जनता पार्टी के जिले के अध्यक्ष श्री कमल माखीजानी साहब, IITM के माननीय शर्मा जी मंचासीन, श्रीमती बरार, यहाँ पर उपस्थित सभी IITM के परिवार के मेरे सदस्यगण, ग्वालियर के सभी प्रबुद्ध नागरिक जन, और आज विशेषकर जिन लोगों को सर्टिफिकेट प्राप्त हुआ, ऐसे 30,000 से अधिक लोग जो आज हमारे बीच नहीं है, फिर भी मैं उन सभी को अपनी ओर से बहुत बहुत बधाई देना चाह रहा हूँ। आज IITM के इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्षण है। पर्यटन को डिजिटलाइज करने का जो एक मैं कहूँ कि इस तरह का आज काम यहाँ पर हो रहा है, मैं बधाई देना चाह रहा हूँ सभी मेरे IITM के मित्रों को कि वास्तव में जिस उद्देश्य से मोदी जी ने इन सब कार्यवाहियों को आगे बढ़ाने का काम किया है, उस उद्देश्य की पूर्ति में आज IITM ने एक अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। पर्यटन तो वैसे उद्योग कहते हैं पर्यटन को, पर मेरा मानना है कि पर्यटन उद्योग नहीं, पर्यटन अभियान होना चाहिए, क्योंकि पर्यटन हमको एक दूसरे से जोड़ता है। हमारी संस्कृति के बारे में एक दूसरे को हम पहचान हमारी होती है, एक अपनापन पैदा होता है, तो वो केवल उसको उद्योग नहीं कहा जा सकता, इसका भावनात्मक संबंध भी है ऐसा मेरा मानना है।
और ये केवल विदेशी पर्यटक ही आए, इस तरह की बात सोचना मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा ठीक नहीं होगा। सभी जो डोमेस्टिक जो टूरिज्म है वो भी मेरा मानना है कि बहुत महत्वपूर्ण है, और डोमेस्टिक टूरिज्म बढ़ाने के लिए मेरा ये भी एक मानना है कि हमको अपने से शुरुआत करनी पड़ती है, करनी पड़ेगी। आज जैसे ग्वालियर के हम सब यहाँ पर बैठे हैं, मैं नहीं समझता कि आज यहाँ बैठे हुए कितने लोग किले पर किले पर गए होंगे, कितने लोगों ने ग्वालियर के आसपास जो हमारी ऐसे पर्यटन के स्थल हैं उनको देखा होगा। हम जब शुरुआत करेंगे तब मेरा मानना है कि पर्यटक आकर्षित होंगे और तब वास्तव में ग्वालियर जो है पर्यटन के नक्शे पर आएगा, ऐसा मेरा मानना है। और इस दृष्टि से अपने को भी तैयार करने की आवश्यकता है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि जो आज IITFC और IITG इनके जो कोर्सेज सर्टिफिकेशन आज यहाँ पर मिले हैं, वो लोग निश्चित रूप से आने वाले समय में इस काम को बहुत तेजी से अंजाम देंगे। अभी बता रही थी श्रीमती बरार कि ये कोई जरूरी नहीं कि फुल टाइम जॉब नहीं हो सकता है, फुल टाइम प्रोफेशन भी नहीं होगा, हम अपने हिसाब से अपने सुविधा से इस काम को कर सकते हैं और पर्यटन को बढ़ाने में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं। और इसलिए मेरा ये मानना है कि अधिक से अधिक लोग इसमें आए और इस काम को अपने हाथ में लेंगे, तो मेरा मानना है कि जो पर्यटन आज इस क्षेत्र में कम से कम ग्वालियर में तो काफी पिछड़े हुए हैं, ग्वालियर में पर्यटन को बढ़ावा देने की और अधिक आवश्यकता है। कई सारे ऐसे स्थान हमारे आसपास बिखरे पड़े हैं, हम कहते कहावत है कि घर की मुर्गी दाल बराबर, हमारे आसपास जो है उसको हम बड़ा नहीं मानते, पर अगर विदेशों में अगर अपन देखें, मुझे फ्रांस जाने का अवसर मिला था, कई सारी गड़ियां जो है छोटे छोटे किलों को उन्होंने इस तरह सजा करके रखा था कि पता नहीं मानो कितनी बड़ी बड़ी चीजें हों, ऐसी गड़ियां तो हमारे ग्वालियर अंचल में कई सारी होंगी। तो मेरा मानना है कि घर की मुर्गी दाल बराबर इसके बजाय अपने को घर की दाल मुर्गी के बराबर कैसे अपन दिखाएं, इस तरह से अगर अपन कोशिश करेंगे तो मेरा मानना है कि पर्यटन को बढ़ावा देने में हमको रूप से सफलता मिलेगी। अभी हमें माननीय मंत्री से सुनना है, अभी हम लोगों ने माननीय सिंधिया जी को सुना, मैं अपनी ओर से उनको बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने जाकर के और वहाँ से जो हमारे विद्यार्थी वहाँ पर फंसे हुए थे उनको निकाला, उनको बहुत बहुत बधाई और वो सुरक्षित वापस आए हैं, मैं उनका अभिनंदन करता हूँ और आशा करता हूँ इसी प्रकार से वो भी सेवा में लगे रहे। फिर से एक बार आप सभी को खासकर IITM परिवार को मेरी शुभकामनाएं, और जिनको सर्टिफिकेट मिला है उनको मेरी बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। बहुत बहुत धन्यवाद सर। अब मैं माननीय रक्षा एवं पर्यटन राज्य मंत्री श्री अजय भट्ट सर जी से अनुरोध करती हूं कि वे मंच पे आकर हमारे प्रतिभागियों का एवं सभा का उत्साहवर्धन करें। परम सदे जी किशन रेड्डी जी हमारे कैबिनेट के मंत्री हैं, आप सब जानते हैं, पूरे पर्यटन विभाग को देख रहे हैं, डोनर विभाग को देख रहे हैं और संस्कृति विभाग को देख रहे हैं, और बहुत ही कर्मठता से काम कर रहे हैं। आज से नहीं, पहले से ही, जब संगठन में थे तब भी, जब सरकार में आए हैं तो उससे दूनी स्पीड से आगे बढ़ रहे हैं। और जिनको माननीय सिंधिया जी, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि विनम्रता की प्रतिमूर्ति हैं, और जब अंग्रेजी बोलते हैं तो लगता है कि कोई बिल्कुल ब्रिटिश अंग्रेज बोल रहा है, और जब हिंदी बोलते हैं तो भारत की आत्मा को दोहराते हैं, इतनी शुद्ध हिंदी बोलते हैं। तो कई बार हम चर्चा भी करते हैं कि अंग्रेजी तो बोलते ही हैं लेकिन हिंदी उससे दूनी शुद्ध बोलते हैं, और एक प्रेरणा भी हमको मिलती है कि मातृभाषा के प्रति हमारा कितना डेडिकेशन है। और आपको अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने उस टीम में सम्मिलित करके यूक्रेन से हमारे छात्रों को लाने के लिए भेजा, आपने बखूबी इस ऑपरेशन को अंजाम दिया, आज आप सकुशल भारत आए हैं, इसके लिए भी मैं आपको ढेर सारी शुभकामनाएं और बधाई देता हूं। हमारे बड़े भाई तोमर जी, जिनको अभी थोड़ी देर पहले हमने सुना, बहुत विनम्रता, बहुत धीर गंभीरता से लेते हैं, जब जब भी कभी भी विपत्ति आती है तो उसको बहुत प्रेम में, बहुत प्यार से उसको पार करते रहते हैं।
हमारे यहाँ की पर्यटन मंत्री बहन उषा ठाकुर जी, आज सुबह ही मेरी आपसे बात भी हुई, एकाध काम के लिए मैंने आपसे प्रार्थना की है, शायद वो हो जाएगा। पर्यटन के लिए आप भी रात दिन यहाँ काम कर रही हैं। यहाँ पर हमारे सांसद जी मंच पर बैठे हैं और बहुत कर्मठ हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें उठाते हैं। हम लोग देखते हैं आपको, यहाँ की समस्याओं को उठाते हैं, तो हम तो आपसे उम्र में छोटे ही होंगे अभी, तो कभी कोई कठिन प्रश्न आ जाते हैं तो हाथ जोड़ लेते, भाई साहब जरा सा विनम्रता से हल्के हल्के हाथ रखना। तो बहुत आप कर्मठ हैं, बहुत यहाँ की मांगों को उठाते हैं, अच्छा काम करते हैं, आप सब उनसे परिचित हैं। हमारे बीच में हमारी यहाँ पर एडीजे साहब जो एक किस्म से सूत्रधार हैं कई कामों की, और बहुत अच्छी तरह से अंजाम देती हैं, और सब कुछ छोड़ के लगातार और लगातार जैसा मंत्री जी का आदेश होता है, हम लोगों की जैसी अपेक्षा होती है उसके अनुसार काम करती हैं, उससे भी आगे बढ़ के काम करती हैं, रुपेंद्र बरार जी और हमारे शर्मा जी। और शर्मा जी की दौड़ भाग ऐसी लगती है, इनको बच्चा बच्चा जानता है, यहाँ कुछ भी कहा तो क्विक उछलते हैं, उम्र से भी ज्यादा ऐसे उछल के आते हैं, कहीं पर भी हो बड़े कामों को अंजाम देते हैं। मैं कल शाम से यहाँ पर हूँ, तो इनके कार्यक्रम, इनका बात करने का तरीका, इनकी योजनाएं और उसको किस तरह से आगे बढ़ाएंगे, ये सारी चीजें अनुकरणीय हैं। बधाई आपको। और मैं अपने वहां जब पार्टी में था, प्रदेश अध्यक्ष, नेता प्रतिपक्ष भी एक साथ रहा हूं, तो मेरे अध्यक्ष बैठे हैं यहां पर, पहले छूट गए थे। आपका अंतिम नाम इसलिए दे रहा हूं कि ये सरकारी कार्यक्रम है, इसलिए आप फील नहीं करेंगे, अगर पार्टी का होता सबसे पहले आपका नाम मैं लेता, क्योंकि ये हमारे कार्यकर्ताओं की पहचान होती है कि कार्यकर्ता कभी सरकार में आ जाता है, कभी कार्यकर्ता होता है, तो वो इस सिस्टम को भी जानता है, कहां पर रहना है कहां पर नहीं रहना है। मैं प्रदेश अध्यक्षता जब भी कभी कोई बड़ी बात होती थी तो मैं नीचे भी बैठ जाता था सामने, क्योंकि सिस्टम फॉलो करना, मर्यादा बनाना हमारा कर्तव्य है, चाहे हम शासन में हों या सरकार में हों। और हमारे भारतीय जनता पार्टी के बहुत सारे कार्यकर्ता यहां पर दिखाई दे रहे हैं, सबका मैं अपने मंत्रालय की तरफ से और आम जनता के लोगों का जो यहां पर हैं, कई विद्वान हैं, कई संस्थाओं से जुड़े लोग हैं, और जिनके लिए आज ये अवसर आया है, हमारे स्टूडेंट और सारे मातृशक्ति, उन सबका भी मैं स्वागत करता हूं। और आज आपको पता है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, माताएं शक्ति का स्रोत है, आप दुर्गा हैं, आप काली हैं, आप नवदुर्गा हैं, और जब आवश्यकता पड़ती है देश को तो उस समय आप नवचंडी का रूप ले लेती हैं। आपने देखा कि माननीय अटल जी ने पैर धोके सर में छड़के थे अपने, और माननीय नरेंद्र मोदी जी ने तो कमाल कर दिया, माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि पायलट क्यों नहीं है। और आपको पता होगा कि एक से एक बड़े ऑपरेशन हो रहे हैं, और सिंगल हमारी बेटी या हमारी बहन बैठ के जाती है और उड़ाया उसने यहां से सुई, और उड़ा के उधर जहां मारना है गिरा के आती है, और भारत का नाम आज रोशन कर रहे हैं। और इतना ही नहीं, आज 1000 से ऊपर हमारे कैडेट आर्मी में हो गए हैं, और जब सैल्यूट करते हैं वो कभी जाते हैं, लगता नहीं है कि कहीं पर वो जमाना होता था कभी, बाहर मत जाने दो, वो देख रहा है, फलाना देख रहा है, हाय वो क्या कहेगा, अरे क्या कहेगा, ये शक्ति पुंज है, और शक्ति दिखाती है, आज एक से एक चीजों को अंजाम दे रहे हैं। मैं नारी दिवस पर उन सबको बधाई देता हूं,
जो मोटरसाइकिल चला रही है, साइकिल चला रही है, हवाई जहाज चला रही है, मैंने देखा कि जिम कॉर्बेट पार्क में तो वो गाइड का काम भी कर रही है, साथ में जिप्सी भी चला रही है और बताती भी है सामने, ओह दैट इज एलिफेंट, सी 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 लायन इज गोइंग, ऐसे अंग्रेजी भी बोल रही है। तो मैं अपनी माताओं को, बहनों को, नारी शक्ति को मैं खूब बधाई देता हूं। मुझे याद आ रही थी अभी यहाँ की जो वीमेन आपने, आपका क्लब है उसको, क्लब को सम्मानित किया बरार जी ने, बहुत अच्छा लगा। उसमें एक साइकिलिस्ट भी है, कोई बता रहे थे साइकिलिंग कराती है हमारी एक बेटी, और सुबह सुबह से लेकर रात तक लगी रहती है, सावधान। चलिए, मैं कई लोगों को जानता हूं, हंसा मंडराल जिन्होंने बॉडी में, आपको पता है कि वेट लिफ्टिंग का काम करती थी, आपको पता है एवरेस्ट चढ़ने वाली हमारी माताएं बहनें, चांद पर जाने वाले लोग कौन नहीं जानता है, एक से एक हमारी बहनें हैं, उतनों के नाम लेंगे तो एक श्रृंखला है हमारे पास। इसलिए आज का दिन उनको समर्पित है और इस दिन पर जो इतना अच्छा कार्यक्रम शर्मा जी और बरार जी ने विशेष हम लोगों को उत्प्रेरित किया और भाई साहब यहां पर आए, सबसे बड़ी बात यह है कि कैबिनेट मंत्री अपना बहुत ही महत्वपूर्ण समय को, जो और जगह भी आपके एंगेजमेंट थे उन सब को छोड़ के पूरा दिन आपने यहां पर दिया, तो आपकी श्रद्धा, आपकी लगन, आपकी निष्ठा, आज के दिन के लिए आपका समर्पण हमेशा याद किया जाएगा, क्योंकि ये कार्यक्रम ग्वालियर में हो रहा है और ये देश के लिए हो रहा है, पूरे राष्ट्र के लिए हो रहा है, पूरा राष्ट्र इसको देख रहा है कि हम अपनी मात्र शक्ति को नमन करने के लिए आज के दिन यहां पर उपस्थित हुए हैं। मित्रों, मैं कल शाम से यहां पर हूं और कल मैंने डांस देखा, कथक, मैं उसमें देख रहा था कि दुर्गा सप्तशती के जो पाठ हैं उन पर गाना गा रहे थे, रूपम देही, यशो देही, जसो देही, द्विजो देही, जो भी था उस पर कथक चल रहा था, और करते करते जो हमारी नृत्य करने वाली डाक साहब और जो पुरुष थे हमारे भाई पसीने से लथपथ हो गए थे। वो योग भी है, वो ध्यान भी है, वो व्यायाम भी है, वो शरीर को पुष्ट भी करता है, कितनी चीजें हमारी, कैसा कल्चर, रिच कल्चर है हमारा, वो कल देखने को मिला। एक से एक अच्छे, हमने मल्हार भी सुना, हमने राग भी सुना, हमने भैरवी राग भी सुना, एक से एक चीजें जो आज का दिवस है उसकी पूर्व संध्या पर हमारी बहनों ने कल दिखाई, बहुत अच्छा लगा। मुझे अधिक कुछ नहीं बोलना है। आज मोदी जी के नेतृत्व में आप सब जानते हैं, आपको बता भी दिया है अभी कि ये कॉन्सेप्ट जिस पर आज हम यहां पर हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा भाई इतना बड़ा देश है, कुछ ही जगह गाइड क्यों है, हर जगह आने चाहिए ना, यहाँ पर मध्य प्रदेश में हो, चाहे राजस्थान में हो, चाहे महाराष्ट्र में हो, चाहे केरल में हो, चाहे तमिलनाडु में हो, चाहे कश्मीर में हो, हिमाचल में हो, उत्तराखंड में हो, कहीं न कहीं ऐसी चीजें हैं जो ऐतिहासिक हैं, लेकिन उनको हम एक्सपोज नहीं कर पा रहे, बाहर ला नहीं पा रहे हैं। मैं बार बार एक उदाहरण देता हूं, जहां का मैं रहने वाला हूं, मिसेज बरार हंसी आएगी आपको कि मैं बार बार कहता हूं, मुझे उम्मीद है आप लोग इसमें प्रोजेक्ट बनाएंगे। कितने लोगों को ये पता है कि भगवान शिव की जब शादी हुई, उनका विवाह हुआ माता पार्वती से, एक जगह पर धूना जला था, और धूना जला था, वो धूना आज तक भी जल रहा है। शादी कब हो गई और आज तक जल रहा है, कितने लोगों को पता होगा इसमें? बहुत कम लोगों को। किसी को पता है तो हाथ खड़ा करो। किसी को पता नहीं है, क्यों पता नहीं है? वैसे ही मध्य प्रदेश की कोई चीज ऐसी है जो ऐतिहासिक है, सारी चीजें हैं, सब कुछ है, लेकिन मुझे पता नहीं होगा, कहीं पर आपको पता नहीं होगा। यही तो प्रयास हमारी सरकार आज कर रही है, हमारी सरकार का, माननीय मोदी जी ने यही तो कहा है, अपना देखो अपना देश। अरे देश नहीं देख रहे हो, कहां गया? मैं मॉन्ट्रियल चले गया था, मैं जापान में फलानी जगह चले गया, मैं वहां। अरे उससे क्या करना, पहले घर तो देखो, क्या क्या चीजें थी हमारे पास। मैं कई जगह इस बात को बताता हूं, आप लोगों ने भी पढ़ी होगी किताब, एन ऑटोबायोग्राफी ऑफ ए योगी, बहुत लोगों ने पढ़ी होगी, योगी कथामृत,
उसकी केब कहाँ है जिसमें योग फैला, जिन्होंने महावतार बाबा जी ने लाहिड़ी महाशय को योग की दीक्षा दी, वो केब कहाँ पर है, उस केब की क्या स्थिति है? अंग्रेज पागल जा रहे हैं, आज पढ़े लिखे लोग पागल होके जा रहे हैं। नाम नहीं लूंगा, हमारे मिनिस्टर अभी हैं यहाँ पर, वो 15 दिन तपस्या करते हैं, उनका नाम नहीं लूंगा मैं, अभी हमारे साथ हैं, एक से एक लोग वहां पर जाते हैं, लेकिन जानकारियां नहीं होती हमको कई चीजों के बारे में। तो ये सारी चीजें जो छुपी हुई चीजें हैं उनको लाना, गाइड को नॉलेज होना, हिंदी बोल रहा है तो हिंदी, अंग्रेजी है तो अंग्रेजी, तमिल बोले तो तमिल, कन्नड़ बोले तो कन्नड़, महाराष्ट्रियन है तो महाराष्ट्रियन, वो अपनी अपनी भाषा में गाइड करेंगे, जो जैसा चाहेगा। ऑनलाइन में कहेगा भाई फलानी भाषा का मुझे चाहिए, मैं फलानी जगह जा रहा हूं, तब तो पता लगेगा। पांडवों ने लाक्षाग्रह बनाया, पांडव उससे निकल गए जब आग लगाई, आप पढ़ते हैं हिस्ट्री में, तो वो लाक्षाग्रह कहां पर है कम लोगों को पता है, ये तो हिस्ट्री है। देखिए जीवन बड़ा संक्षिप्त है और जीवन बड़ा भी है, जिसने कुछ कर लिया तो बड़ा है। आदि गुरु शंकराचार्य जी ने तो 4 धाम बना दिए और इतनी छोटी उम्र में चले गए, उन्होंने सब कुछ देखा, पूरा भ्रमण किया, सब कुछ जाना, तभी तो देखो अपना देश आज हम चला रहे हैं, क्या क्या कर रखा है। आज आप किसी से पूछ लीजिए 4 धाम कहाँ है, नहीं बता पाते हैं, हिस्टोरिकल चीजें हैं। आप जापान में जाएंगे तो जापानी आज हिंदी बोल रहा है, मैं जापान में गया था जब बोलने लगे वो हिंदी में बोलने लगे, हमने समझा कि अंग्रेजी में बोलेंगे या इनकी कोई लोकल डायलेक्ट या भाषा होगी उसमें द्विभाषिया बताएगा हमको, लेकिन वो हिंदी बोलने लगे और संस्कृत बोलने लगे। हम लोगों का, मैं बार बार इसको कहता हूं कि हम एक ही हैं, हमारा लक्ष्य एक है, हम छोटे बड़े हो सकते हैं, जाति धर्म वर्ग क्षेत्र से उठकर आज देश के प्रधानमंत्री जैसे काम कर रहे हैं, ऐसे ही हमारे सदगुरुओं ने, हमारे धार्मिक गुरुओं ने सबको एकत्रित करने का काम किया। मैं कल सुना रहा था कि उत्तर भारत की भाषा में गजाननम भूत गणाधि सेवितम कपित जम्बू फलचार भक्षणम, हम ऐसे बोलेंगे, सेवन सिस्टर्स जिसे हम कहते थे अब उनको 8 सिस्टर्स कहने लगे हैं, आप लोग जानते होंगे, शायद उसमें सिक्किम को भी जोड़ लिया है, आई एम राइट, सिक्किम को भी जोड़ लिया है। तो वहां हम लोग जा रहे हैं अभी, डोनर मंत्री कौन है, माननीय रेड्डी जी, कितने मंत्री गए, मैं गया वहां, हम लोगों ने अभी नागालैंड में कौन सी जगह किया था, कोहिमा में, नागालैंड में कोहिमा में, जहां भाषा भी अलग अलग है, हमने वहां पर संस्कृति बिखेरी और क्या क्या चीजें वहां हो सकती हैं वो बिखेरा। ब्रिटिश काल में जो लड़ाई हुई वहां पर आज भी ब्रिटिश लोग आते हैं, कम लोगों को जानकारी है, उनके वहां पर स्लेट लगी हुई है अपने पूर्वजों को देखने के लिए कैसे मरे, और जापान कहां से आया, किस टाइप से आया, द्वितीय विश्व युद्ध के सारे वहां पर सारी चीजें लगी हैं, देश को पता ही नहीं है, पर्यटन को कैसे हम आगे बढ़ाएंगे। हम लोग वहां गए, बहुत बड़ा सम्मेलन किया, आसाम में हमने नॉर्थ ईस्ट का पूरा मीटिंग करी, जागृत किया लोगों को गुवाहाटी में, और इसी प्रकार से हमने अभी बंगलौर में पूरे दक्षिण भारत के देशों को इकट्ठा किया। आज जैसे हम यहाँ पर इकट्ठा हो रहे हैं, ये तो हमने स्टेट के अंदर किया, तो एक किस्म से पूरे भारत का, देश का प्रोग्राम हो गया है, हम सबको इकट्ठा करके जागृत कर रहे हैं, कौन सी चीजें ऐसी हैं जिसको और आगे आना चाहिए, काजीरंगा है तो कितने आगे बढ़ा है, किससे आगे बढ़ना चाहिए, हर जगह कुछ ना कुछ है ही, मध्य प्रदेश में हमारी क्या नहीं है, हमारे पास एक से एक विरासत है, राजस्थान में क्या नहीं है। अब जहां पर चेतक का, घोड़े का पैर टूटा कहते हैं, उसके जो समाधि है, कब्र है, आप में से कई लोग देखने गए होंगे, समाधि बोलेंगे उसको, वो कैसे बनी, क्या बना, उदयपुर का क्या है, जौहर लिया गया जहां, वो कैसा है, वो पानी में जो चेहरा देखने की बात आती महारानी की, कैसा था, क्या क्या हुआ, ये सब नॉलेज की चीज है, क्योंकि आदमी को क्यूरियोसिटी होनी चाहिए ज्ञान बढ़ाने की, ज्ञान ही नहीं होगा तो क्या होगा। खाया पिया सो गए, उसने कहा बहुत अच्छा हो रहा, 2 पिक्चर देखी, ओए उसने खा दिया, उसने नहीं हुआ, पैसा नहीं कमाया, घर में ये हो गया, कभी इससे झगड़ा, कभी उससे झगड़ा, जीवन गुजर गया। अरे क्यों नहीं हम पॉजिटिविटी लाते हैं अपने जीवन में, सीधे देखें देश कहां जा रहा है। एक चीज गहराई से सोचिए भाइयों बहनों,
कभी किसी ने सोचा है कि चाय बनाने वाले का बेटा भारत का प्रधानमंत्री बनेगा? मिरेकल हो गया, घर में पोछा लगाने वाली मेहरी की तरह काम करने वाली पूजनी माताजी जिन्होंने वीर प्रसूता पुत्र को जन्म दिया, किसी किसी ने सोचा कि वो आज भारत के ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल ग्लोबल लीडर बन गए हैं, नंबर एक पर आ गए हैं। यूक्रेन की लड़ाई हो रही है, दोनों से बात हो रही है, रसा भी यूक्रेन भी आप देख रहे हैं, और भारत का झंडा लगाकर पाकिस्तान के लोग भी आ रहे हैं, जहां झंडा लगा है हमारा तिरंगा मोदी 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 सेना के लोग कह रहे हैं, हमारी गाड़ियां निकल रही हैं। पाकिस्तान की संसद में बवाल हो गया, अभी आपने वीडियो किसी ने देख लिया होगा, कितनों ने देखा, सर्कुलेट कर दीजिए प्लीज ये वीडियो को, सबको दिखाइए कि मोदी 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 के बारे में वहां पर मोदी जिंदाबाद और वहां के जो प्रधानमंत्री है उनका मुर्दाबाद के नारे लग रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो, मोदी ने इतना बड़ा काम कर दिया विश्व में। अभी भाई साहब पोलैंड गए थे, यूक्रेन गए थे, ये हमारे चार मंत्री अलग अलग गए थे, सिंधिया जी मैं सुन भी रहा था आपको, और वीके सिंह जी, दो लोग और कौन थे हमारे, रिजू जी एक और थे हमारे, कौन, हरदीप जी, आपने देखा होगा कि जब आप गए थे कितनी तत्परता से जिन देशों में आपने अड्डा डाला उन देशों ने कितना अच्छा हमारा वेलकम किया, और रहने की व्यवस्था, भोजन की व्यवस्था, रुकने की व्यवस्था, हालांकि हम लोगों ने जहाज भेजे, मैं डिफेंस का एमओएस होने के कारण मैं लगातार 6 दिन 5 दिन से सोया नहीं था, अभी भी हा हा हो रही थी, आप जमाई देख रहे होंगे, क्योंकि कल तक भी जहाज आ रहे थे, वीके सिंह जी लास्ट में आए उसमें, रात में 4-4, 5-5 आते थे, तो उसमें और लोग आ नहीं सकते हैं, इसलिए हमको ही ड्यूटी दी थी हिंडन में, तो लगातार लगातार मंत्री जी प्रधानमंत्री जी हर मिनट की 2-2 मिनट की खबरें ले रहे हैं हर क्षेत्र में। आज हम आर्थिक क्षेत्र में अच्छे हैं, हमारी सीमाएं मजबूत हो रही हैं, हम पर्यटन को आगे लेना चाह रहे हैं, पर्यटन से रोजगार करना चाह रहे हैं, जो बिल्कुल डेड सेक्टर था उसको हम जीवित करना चाह रहे हैं, रोजगार का साधन बनाना चाह रहे हैं। अभी मिसेज बरार ने कहा तो सही, आप डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, कुछ भी हो सकते हैं, उनका कहने का मतलब था कि डिग्निटी ऑफ लेबर है, तो आप कुछ भी कर लीजिए, आप शौकियां करो ना, शौकियां करिए, आप गाइड बने शौकियां, कई लोग बनते हैं, तो इसलिए मित्रों आज का दिन हमारे लिए बहुत पवित्र है, बहुत प्रेरणादायक है, आप इतने आए, मैं आपको शुभकामनाएं देता हूं, मैं कुछ भी नहीं बोल रहा हूं, मैं टच भी नहीं कर रहा हूं कि कितनी परियोजनाएं हमने स्वदेश दर्शन में दी और कितनी योजनाएं अभी तक प्रसाद में दे दी, ये सब आपको पता है, यहाँ बताएंगे मंत्री जी या फिर आप लोगों को सबको पता है, मैं सिर्फ इतना ही बताना चाहता हूं, कोई मंत्रालय आज ऐसा नहीं है जो सुन पड़ा हो, और पर्यटन को तो हम सर्वव्यापी सर्वस्पर्शी बनाना चाहते हैं, ताकि जो बेरोजगारी की संकल्पना है अभी जैसे आपने वीडियो में देखा उसको हम बिल्कुल दूर कर दें और नई चेतना के साथ जुड़े। पुनः मैं आज के दिन की जो हमारा आज दिन है, हमारा महिला दिवस मातृशक्ति को समर्पित दिवस, इसकी शुभकामनाएं देते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूँ। भारत माता की जय। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपके शब्द हमारे लिए प्रेरणा स्रोत बनकर के हमारे संग आगे बढ़ते चलेंगे। अब मैं हमारे आज के मुख्य अतिथि माननीय मंत्री महोदय, केंद्रीय पर्यटन संस्कृति एवं डोनर श्री जी किशन रेड्डी जी से अनुरोध करती हूँ कि वे अपने उद्बोधन से हमारा पथ प्रदर्शन करें। आज के कार्यक्रम के मंच पर मेरे साथी आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार में टूरिज्म के स्टेट मिनिस्टर और डिफेंस के स्टेट मिनिस्टर भाई अजय भट्ट जी,
और लोकप्रिय सांसद विवेक नारायण जी, वर्चुअल हमारा साथ जुड़े हुए आदरणीय सिविल एविएशन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर जी और डायरेक्टर IITTM श्री आलोक शर्मा जी, हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पर्यटन मंत्रालय के एडिशनल डायरेक्टर जनरल श्रीमती रुपेंद्र बाजी, भाई कमल जी, आज IITFC सर्टिफिकेट्स का ई मार्केट प्लेस के द्वारा डिस्ट्रीब्यूशन करने का कार्यक्रम और इस इंटरनेशनल वुमेन्स डे के संदर्भ में आजाद के अमृत वर्ष के इस अमृत काल में IITTM के ग्वालियर में कल से कार्यक्रम अलग अलग कार्यक्रम ऑर्गेनाइज करते हुए अंतिम चरण पे आज कार्यक्रम आए हैं। जैसा कार्यक्रम प्रारंभ था, अभी अंतिम चरण में पीछे लगभग चार पांच लाइन खाली हो गया। मैं भी ज्यादा नहीं चाहता हूं ज्यादा समय लेकर और खाली हो। भाइयों, देश में पिछले दो वर्षों में, ना देश में ही नहीं है, सारी दुनिया में पिछले दो वर्षों में कोरोना महामारी से हम गुजर रहे हैं। ये सेक्टर वो सेक्टर नहीं है, ये व्यक्ति वो व्यक्ति नहीं है। केजी से पढ़ने वाले बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक, अटेंडर से लेके IPAS ऑफिसर तक, किसान से लेके फुटपाथ में बिजनेस करने वाले टाटा बिरला तक, ग्राम पंचायत के सरपंच से लेकर प्रधानमंत्री काम तक, सभी कार्यक्रम में हर क्षेत्र में कोरोना का काल में प्रभावित हुआ है। उसमें सबसे ज्यादा प्रभावित कोई है, मेरा डिपार्टमेंट पर्यटन डिपार्टमेंट सबसे ज्यादा, क्योंकि पर्यटन डिपार्टमेंट के जितना प्रभावित हुआ है, सिर्फ भारत ही नहीं है, सारी दुनिया में, ग्लोबल में पर्यटन का सेक्टर में बहुत प्रभावित हुआ है। करोड़ों लोग दुनिया में बेरोजगार हो गया, होटल्स बंद हो गया, गाइड्स का काम नहीं मिला, ट्रेवल्स बंद हो गया, फ्लाइट्स बंद हो गया, एयरपोर्ट्स बंद हो गए। इतना प्रभावित हुआ है, कभी सोच नहीं सकते। लेकिन मित्रों, आज देश में आदरणीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, एक कुशल नेतृत्व में, हम 180 करोड़ से ज्यादा वैक्सीन लगाकर आज पर्यटन क्षेत्र को पुनः प्रारंभ करने का प्रयास कर रहे हैं।
अभी अभी हमारे बीच में आदरणीय ज्योतिरादित्य जी मार्गदर्शन मिला है, शुभकामनाएं भी मिला है। उनके नेतृत्व में आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आदेश पर, मार्ग निर्देशन पर जो इंटरनेशनल फ्लाइट है मार्च 27 से भारत में खोलने वाला है। आज जितने लोग इधर बैठे हैं, मैं तो प्रयास कर रहा हूं मास्क लगाने के लिए, मगर 99% मास्क नहीं लगाया। कारण वैक्सीनेशन। आज फ्लाइट्स खोले हैं, कारण वैक्सीनेशन। आज स्कूल्स खोले हैं, कारण वैक्सीनेशन। आज एम्प्लॉइज ऑफिस आ रहे, जनजीवन पूरा आज पटरी पे आए, कारण वैक्सीनेशन। इसीलिए जब वैक्सीनेशन का कार्यक्रम एक मिशन मोड के साथ, एक तपस्या के साथ, जो कर्मचारी देश भर में कोरोना में लोगों को जान बचाने के लिए काम किया है, जो हमारे नर्सेस, आशा वर्कर्स, आंगनवाड़ी वर्कर्स, जो आज इंटरनेशनल वुमेन्स डे है, जो लगातार 2 साल से बहुत लोग जान देकर भी हमारे माताओं, हमारे बहनों काम किया है, इस इंटरनेशनल वुमेन डे के संदर्भ में सभी माताओं को, बहनों को जो जान दिया है, मैं उनको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। और आज भी वो लोग काम कर रहे हैं, इसीलिए इसके कारण आज नरेंद्र मोदी जी बहुत प्रयास करके दुनिया में सबसे बड़ा वैक्सीनेशन कार्यक्रम आज भारत में हो रहा है। बहुत बड़ा वैक्सीनेशन, हम खुद प्रयास किया है, हम रिसर्च किया है, उस एक्सपेरिमेंट किया है, देश में अभी 8 वैक्सीनेशन आज इंप्लीमेंट हो रहे हैं। उसमें 3 वैक्सीनेशन WHO का रिकॉग्निशन मिला है। दुनिया में कोई अच्छा वैक्सीनेशन कोई देश में है वो भारत का वैक्सीनेशन है। दुनिया में सबसे ज्यादा वैक्सीनेशन कोई देश बना है वो भारत में बनाया है। दुनिया के लोग कोई वैक्सीनेशन के लिए मांग है वो भारत का वैक्सीनेशन का मांग सारी दुनिया में है। आने वाले दिन में लगभग 150 कंट्रीज में हम वैक्सीनेशन, हमारा अपना वैक्सीनेशन विदेशों के लिए, जो गरीब देशों के लिए, गरीब देशों का लोगों का जान बचाने के लिए हम एक्सपोर्ट शुरू किया है, कुछ करने वाला भी है। इसीलिए मैं वैक्सीनेशन लाके फिर टूरिज्म को पटरी में लाने के लिए जो प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जो देश के जनता, जो देश के कोरोना वॉरियर्स काम कर रहे, सबको इस संदर्भ में मैं धन्यवाद देना चाहता हूं। भाइयों, आज हम ग्वालियर में हैं। इस ग्वालियर आदरणीय जो स्वर्गीय प्रधानमंत्री अटल जी से, भूतपूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी से अटूट संबंध रहे हैं, ये उनका कर्मभूमि है। इस धरती से अटल जी जोड़कर राजनीति में एक सिद्धांत से काम करते हुए देश का प्रधानमंत्री का बनकर देश का नेतृत्व किया है, इसलिए अटल जी को मैं प्रणाम करता हूं। वैसा ही याद करना मेरा जिम्मेदारी बनता है ग्वालियर से हमारे राजमाता। मैं राजमाता जब भी हैदराबाद आते थे पार्टी के काम पर, मैं एयरपोर्ट से लेकर जितने भी उनका टूर होता था उनके साथ रहकर
फिर फ्लाइट में बिठाए तक, ट्रेन में बिठाए तक मैं साथ रहता था। मुझे याद है हैदराबाद से एक श्रीशैलम जो पुण्य तीर्थ है श्रीशैलम, उस श्रीशैलम जाते वक्त जंगल आ रहा है, जंगल में रात में हम गाड़ी पे जा रहे, पुलिस भी नहीं थे, जब एक व्यक्ति नहीं थे, एक ही गाड़ी था हमारा, राजमाता जी सामने बैठे हैं, मैं पीछे बैठा हूं, एक शेर जो फॉरेस्ट जंगल में एक शेर बीच में खड़ा हुआ है, हमारा गाड़ी रोक दिया, राजमाता जी नमस्कार किया है शेर को, और 5-10 मिनट के बाद फिर वो उठकर बाजू चले गया। वो दिन कभी नहीं भूलता हूं मैं, वैसा राजमाता जी से उनका आशीर्वाद से आज मंत्री बनकर आज मैं ग्वालियर में पहली बार आया हूं। ऐसा ही दो भाइयों को भी ये कर्मभूमि है, एक अभी अभी दोनों का भाषण सुने, नरेंद्र सिंह तोमर जी का, ज्योतिरादित्य जी का भी ये कर्मभूमि है। मित्रों आज का यहां ई मार्केट प्लेस सॉफ्ट लॉन्च करने का कार्यक्रम था, इनक्रेडिबल इंडिया का टूरिस्ट फैसिलिटेटर का गाइड्स का सर्टिफिकेट का डिस्ट्रीब्यूशन का सेरेमनी भी था, और आज इंटरनेशनल वुमेन्स डे का कार्यक्रम भी था। हम सब आज इस कार्यक्रम में भागीदार होने के लिए हम सब इधर एकत्रित हुए हैं। आज कार्यक्रम का उद्देश्य देश में हर क्षेत्र में पर्यटन को प्रोत्साहित करना, पर्यटन को बढ़ावा देना, इसका ही प्रमुख उद्देश्य है। मित्रों भारत के पास सबसे प्राचीन सभ्यता है, सबसे प्राचीन संस्कृति है, और अपने पूर्वजों का विरासत भी है। मैं आज ग्वालियर फोर्ट देखा हूं, ग्वालियर फोर्ट जैसे फोर्ट विदेशों में दिखते नहीं, जितना कला है, जितना आर्टवर्क है, जितना आर्किटेक्चर है, दुनिया में किधर भी नहीं दिखता है। ऐसा फोर्ट अगर दूसरा देश में रहे तो बहुत बड़ा मार्केटिंग करते हैं, मगर हमारा देश में हर गांव में एक फोर्ट रहते हैं, हमारा विरासत वैसा है। भारत में पर्यटन क्षेत्र की विकास करने का अपार संभावना है। भारत का हर गांव, भारत का हर शहर में प्रत्येक तीर्थ स्थान है, ये भारत का पुण्य भूमि है, और अपने आप में एक पवित्र स्थान, हर पवित्र स्थान हमारे लिए भारत के वासी के लिए एक पर्यटन स्थल है। लेकिन प्रॉपर इंफॉर्मेशन, प्रॉपर ब्रांडिंग, प्रॉपर मार्केटिंग, प्रॉपर सिक्योरिटी, प्रॉपर कनेक्टिविटी, प्रॉपर एक्सेस नहीं रहने के कारण 75 इयर्स में आजाद के बाद भी हम जितना टूरिज्म का बढ़ावा देना था, जितना हमारे को फल मिलना था, नहीं मिला है। ये सही है, जितना पर्यटन में आगे बढ़ना था दुनिया के कंपेयर करते हुए हम आगे नहीं बढ़े हैं। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नेतृत्व में आज पर्यटन शाखा में मैं काम कर रहे हैं, मैं हमारे भाई भट्ट जी, मगर हम जितना सोचते हैं प्रधानमंत्री सारी दुनिया के बारे में, प्रधानमंत्री सारी देश के बारे में, प्रधानमंत्री सभी राष्ट्रों के बारे में, प्रधानमंत्री सभी प्रांतों के बारे में, हर विषय पर सोचते हैं, मगर टूरिज्म में भी
अगर हम 10% सोचे तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी 90% सोचते हैं। इतना बिजी रहने के बाद भी छोटे छोटे विषय पर भी, बड़े बड़े विषय पर भी, टूरिज्म से कैसा बड़ा होना चाहिए, हर विभाग के जैसा टूरिज्म में भी हर दिन हमारे को नया नया सुझाव, नए नए रास्ता, नए नए बात, नए नए कार्यक्रम आदरणीय प्रधानमंत्री देते हैं। बस ये हमारे लिए, भारत के लिए ये टूरिज्म सेक्टर बहुत बड़ा महत्व होता है। आने वाले दिन में टूरिज्म सेक्टर को विकास करने के लिए अलग अलग कार्यक्रम भारत सरकार के द्वारा होने वाले। दो साल में कोरोना के कारण जो बेरोजगार हुआ, जो नुकसान पहुंचे, जो लॉस हुआ है, और आने वाले दिन में उसके पूरा करने के लिए कार्यक्रम आगे बढ़ना है। भाइयों, आज आप लोगों को मालूम है, अलग अलग टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए हम प्रयास भी कर रहे हैं। उसमें जो आज हेरिटेज टूरिज्म हो, हिस्टोरिकल टूरिज्म हो, रिलीजियस टूरिज्म हो, कल्चरल टूरिज्म हो, फेस्टिवल टूरिज्म हो, बीच टूरिज्म हो, एडवेंचर टूरिज्म हो, वाइल्ड लाइफ टूरिज्म हो, डिजर्ट टूरिज्म, वेलनेस टूरिज्म, इको टूरिज्म, रूरल टूरिज्म, रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म, मेडिकल टूरिज्म, गोल्फ टूरिज्म, क्रूज टूरिज्म, फिल्म टूरिज्म, रिवर टूरिज्म, ग्रीन टूरिज्म, नाइस टूरिज्म, ऐसा अलग अलग टूरिज्म भारत में बड़ा होने के लिए स्कोप है। मैं इसलिए छात्रों को विश्वास दिलाना चाहता हूं, जो आज सर्टिफिकेट लिए हैं, जो भारत में जो आने वाले दिन में टूरिज्म सेक्टर में आना चाहते हैं, बहुत बड़ा स्कोप भारत में है। इसलिए आप विश्वास के साथ आइए, विश्वास के साथ टूरिज्म के साथ जोड़िए, आत्मविश्वास के साथ ऐसे अच्छे कोर्स में सीखिए, रोजगार मिलता है, भारत का शान बढ़ा सकते हैं, भारत का टूरिज्म को इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। देश के एक जिम्मेदारी एक पर्सन के नाते आप काम कर सकते हैं। इसलिए मैं सभी नौजवानों से अनुरोध करता हूं, छात्रों से अनुरोध करता हूं, जो इन्वेस्टमेंटर से अनुरोध करता हूं, जो बिजनेस करने वालों से अनुरोध करता हूं, आइए टूरिज्म सेक्टर में इन्वेस्टमेंट के लिए, टूरिज्म सेक्टर में काम करने के लिए, बहुत बड़ा स्कोप भारत में ही। नरेंद्र मोदी सरकार सभी लोगों को टूरिज्म सेक्टर में जोड़ने के लिए अलग अलग कार्यक्रम हम कर रहे हैं। हमारा आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया में जैसे आज हम मैं पोर्ट टू सुबह जाके आया, वैसे मॉन्यूमेंट्स 4000 है, 4000 है, एक में 4000, लगभग स्टेट गवर्नमेंट्स में भी और हजारों स्टेट गवर्नमेंट्स के हाथ में है बहुत बड़ा मॉन्यूमेंट्स। उसके साथ साथ अलग अलग टूरिज्म डेस्टिनेशंस भी है। भारत का टूरिज्म के डेस्टिनेशन में कोई कमी नहीं है, दुनिया में किधर भी इतना टूरिज्म डेस्टिनेशन मिलता नहीं, अलग अलग तरीका का टूरिज्म। जो टूरिज्म डेस्टिनेशन चाहिए आपको, वो जो टूरिज्म डेस्टिनेशन भारत में मिलता है, जैसा टूरिज्म डेस्टिनेशन चाहिए वैसा टूरिज्म डेस्टिनेशन मिलता है। जो कम रेट में जा सकते हैं, कम रेट में रह सकते हैं, इसलिए इतना बड़ा स्कोप भारत में है। आज सिंगापुर से जैसा छोटा स्टेट एक पानी का वाटर गेम्स लगाकर वो अट्रैक्ट कर, छोटा सा स्टेट मलेशिया छोटा सा स्टेट है, हमारा ग्वालियर का जितना भी नहीं हो, इतना पोर्ट जैसा ना सिंगापुर में है ना ग्वालियर मलेशिया में, जो ग्वालियर में पोर्ट है, मगर वो दुनिया के
पर्यटन को आकर्षित करते हैं। इसलिए मैं देश के नौजवानों से अनुरोध करता हूं, सभी लोग भारत का शान बढ़ाने के लिए, भारत में रोजगार देने के लिए, भारत का विकास करने के लिए टूरिज्म सेक्टर एक इंपॉर्टेंट सेक्टर होगा, आप लोगों को आगे आने के लिए मैं आमंत्रित करता हूं। हमें अपने इस अमूल्य धरोहर का परिचय दुनिया के टूरिस्ट को कराने के लिए आज हमारा सामने एक बड़ा चैलेंज है। इसके लिए मैं IITM जैसा संस्थाओं को कंधों पर इस बात की जिम्मेदारी अधिक है। मित्रों, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मार्गदर्शन में एवं मध्य प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी के नेतृत्व में टूरिज्म मिनिस्ट्री भी सुबह में टूरिज्म सेक्रेटरी बहुत बड़ा लंबा रिपोर्ट दिया है। मध्य प्रदेश में टूरिज्म सेक्टर विकास करने के लिए क्या क्या कदम उठा रहे हैं, अनेक योजनाओं पर भारतीय जनता पार्टी में नेतृत्व वाली शिवराज सिंह चौहान जी का मध्य प्रदेश सरकार काम कर रही है। मैं मध्य प्रदेश को विभिन्न योजनाएं लागू कर रही है। मध्य प्रदेश में पर्यटन विकास के लिए टूरिज्म डेवलपमेंट स्कीम में मैं आप लोगों को इस मंच के द्वारा सभी मध्य प्रदेश जनता को मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं, मध्य प्रदेश में पर्यटक विभाग के लिए, पर्यटक विभाग के विकास के लिए भारत के सरकार के द्वारा हम समर्थन करेंगे, आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर मध्य प्रदेश में आगे बढ़ेंगे। आपको मालूम है बेटल लेक के लिए सरकार मध्य प्रदेश को दिया है, अमरकंठ में 50 करोड़ दिया है, ओंकेश्वर मंदिर के लिए 45 करोड़, जय महोत्सव, पंचमुखी उत्सव, खजुराहो डांस फेस्टिवल और शरद उत्सव फेस्टिवल के लिए भी हम लगातार भारत सरकार के द्वारा हेल्प करते हैं। इतना ही नहीं, मध्य प्रदेश टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए अदर स्टेट्स टूरिज्म को जोड़ने के लिए हम प्रयास करते हैं। वाइल्ड लाइफ सर्किट के लिए 92 करोड़ दिए, बुद्धिस्ट सर्किट मध्य प्रदेश में जो है उसके लिए 74 करोड़ दिया है, हेरिटेज सर्किट के लिए 90 करोड़ दिया है, इको सर्किट के लिए 95 करोड़ दिया है, जिनसे पन्ना, मुकुंदपुर, संजय दुबरी, बंदेव नगर, कांता, मुखी, पंच, ओरछा, चंदेरी, भीमबेटका, अनेक पर्यटक क्षेत्रों का विकास होगा। इतना ही नहीं, गांधी सागर डैम, मुंडलेश्वर डैम और ओंकारेश्वर डैम, इंदिरा सागर डैम, तवा डैम, बरगी डैम, बेड़ा डैम, बाणसागर डैम और केन रिवर जैसे प्रोजेक्टों को में टूरिस्ट दृष्टिकोण से भारत सरकार उधर टूरिस्ट बढ़ावा करने के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस दे रहे हैं। और आगे भी मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं, आने वाले इस 2 साल में टूरिज्म बढ़ावा करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट मिलकर हम बहुत कुछ काम करने वाले हैं। मैं अभी बताया हूं, देश में बड़े मंदिरों और पर्यटन स्थलों के लिए आसपास जो टूरिस्ट आते हैं उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने का भी हम काम करते हैं। जो आज नरेंद्र सिंह तोमर जी कुछ बताएं, जरूर मैं दिल्ली जाकर हमारे अधिकारियों से बात करके इस ग्वालियर के, मध्य प्रदेश के टूरिज्म विकास के लिए जो
आदरणीय तोमर सिंह जी पूछे हैं, जरूर उस विषय पर हम चर्चा करके उनके जो मांग था, जो आदेश था, जरूर हम पालन करेंगे। और आपको मालूम होना चाहिए 2015 में और 2019 के बीच में वर्ल्ड इकोनॉमिकल फोरम टूरिज्म भारत के विकास होकर जब 2015 में 52 रैंकिंग था, दुनिया में 52 रैंकिंग था, अभी हम आगे होकर 2019 में 34 रैंकिंग पे आगे बढ़े हैं। 2019 का बात है, नरेंद्र मोदी जी सत्ता संभालने से पहले 52 में थे, पीछे अभी 34 रैंकिंग में भारत में है। मैं चाहता हूं आने वाले दिन में मोदी जी के नेतृत्व में हम 5 नंबर पे आना चाहता हूं दुनिया। उसके लिए सभी स्टेट गवर्नमेंट्स का, सभी संस्थाओं का, सभी ऑर्गेनाइजेशन का, सभी कॉर्पोरेट ऑफिसर्स का, सभी लोगों का, सभी पर्यटन प्रेमी का मैं इसमें पूरे सहयोग चाहता हूं। जरूर आप लोग सहयोग के तो जरूर हम 5वें नंबर पहुंचने में कोई दूर नहीं है, क्योंकि हमारा लोग अच्छा है, हमारा खाना अच्छा है, हमारे धरती अच्छा है, हमारे मॉन्यूमेंट्स ऐसा है आप कोई देश में मिलता नहीं। दुनिया का कोई भी व्यक्ति भारत आ सकता है, इधर रह सकता है, देख सकता है, हमारे लोग प्रेम से उनको बुला सकते हैं। अभी अभी वातावरण भी बदले, नरेंद्र मोदी सरकार आने के बाद लैंड ऑर्डर भी, पहला होता था कर्फ्यू, पहला होता था ब्लास्टिंग, पहला होता था कम्युनल क्लैशेस, पहला होता था आतंकवाद अटैक, अभी कोई नहीं है, ना आतंकवाद अटैक है, ना कर्फ्यू है, ना कम्युनल क्लैशेस है, सिर्फ एक ही है, विकास विकास विकास। इसीलिए दुनिया के लोग अब भारत आ सकते हैं, भारत आना भी चाहिए। इसके लिए भारत के सरकार के द्वारा सारी दुनिया का जनता को मैं आह्वान करता हूं, हम भारत के सरकार के द्वारा नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत रहने वाले जो एफर्ट कर सकते हैं वो सभी लोगों को आदरणीय प्रधानमंत्री जी बोले हैं, कम से कम देश में 15 मॉन्यूमेंट्स विजिट करना चाहिए, हर परिवार विजिट करना चाहिए, देखना चाहिए। पैसे रह के क्या करते, जाते वक्त पैसे आते नहीं, कम से कम जब इतने अच्छे सुंदर देश है, आपका ही देश है, आपका ही धरती है, इसीलिए धरती में परिवार के साथ जो मॉन्यूमेंट्स है, जो मंदिर है, देखना चाहिए। जाते वक्त कुछ नहीं आता, सिर्फ यही आता है, जो अच्छे काम करते हैं, जो आशीर्वाद लेते हैं, जो आपको मिलेगा। इसलिए मैं सभी लोगों से अनुरोध करता हूं जो जिंदगी में कम से कम 15 टूरिस्ट मॉन्यूमेंट्स हो, चंद आध्यात्मिक केंद्र हो, देखना चाहिए। ये आप लोगों से मैं आपके द्वारा मध्य प्रदेश के जनता को, देश के जनता को मैं आह्वान करता हूं। और कोरोना के संबंध में देखते हुए लगभग जो 5 लाख अभी 27 मार्च को हम खोलने वाला है इंटरनेशनल फ्लाइट्स, 27 यही महीने में जो 5 लाख पहले आते हैं टूरिस्ट, 5 लाख जो भारत देखने के लिए आते हैं विदेशियों को, टूरिस्टों को, हम पूरे लोगों को जो वीजा का चार्जेस होते हैं नरेंद्र मोदी सरकार उनका माफ कर दिया है। 27 मार्च के बाद विदेश के टूरिस्ट जो जितने भी भारत आते हैं, सभी टूरिस्टों को, विदेश के लोगों को हम फ्री वीजा चार्जेस लेते हुए हम भारत को आह्वान करने के लिए निर्णय लिया है। वैसा ही नहीं है, 170 कंट्रीज में
ही टूरिस्ट वीजा, कोई ऑफिस को जाने का जरूरत नहीं, ऑनलाइन में हम टूरिस्ट वीजा देते हैं, घर में रहकर भारत के टूरिस्ट वीजा को ले सकते हैं। 170 कंट्रीज को हम फैसिलिटेट किया है। ये भी आने वाले दिन में भारत में टूरिस्ट विकास करने के लिए एक बड़ा मुद्दा होगा। भाइयों बहनों, आज जो विदेशों से पर्यटक आते हैं, जो उसे टॉप 20 कंट्रीज ले ली, उस टॉप 20 कंट्रीज में पहली बार 75 इयर्स के बाद आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने निर्णय किया है, जितने भी एम्बेसीज है हर एम्बेसी में भी एक टूरिस्ट जिम्मेदारी, टूरिज्म पर्यटन के क्षेत्र की जिम्मेदारी ऑफिसर का नियुक्त किया है 20 कंट्रीज में। पहले नहीं थे, एम्बेसी में नियुक्त किया है वैसा ही। और जो कोरोना में जो टूरिस्ट गाइड्स थे और टूरिस्ट के ट्रैवलर्स थे, उनका भी बहुत नुकसान हुआ है, उनको भी हेल्प करने के लिए भारत सरकार निर्णय लिया है। वैसी साथ साथ स्वदेशी दर्शन स्कीम, प्रसाद स्कीम, अलग अलग स्कीम के द्वारा भी हम आने वाले दिन में और उत्साह के साथ हम निर्णय करके आगे बढ़ने वाले हैं। जो आदरणीय प्रधानमंत्री जी बोले 75 इयर्स का आज आजाद का अमृत वर्ष, इंडिया का इंडिपेंडेंस सेलिब्रेशन कर रहे, उसमें 75 मॉन्यूमेंट्स को अडॉप्ट करना चाहिए। जैसा ग्वालियर फोर्ट है वैसा 75 मॉन्यूमेंट्स को अडॉप्ट करके पूरा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, जितने भी खर्च होने थे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ावा करना निर्णय लिया है। इसलिए जो ग्वालियर पोर्ट का विकास आने वाले दिन में भारत सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश सरकार से मिलकर नरेंद्र मोदी जी, शिवराज चौहान जी के नेतृत्व में जरूर हम ग्वालियर पोर्ट का पूरा पूरा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे विकास करने का निर्णय लिया है। वैसे ही नहीं, हम आजाद के अमृत महोत्सव में आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम नए लक्ष्य बनाए हैं, नए लक्ष्य का संकल्प लेने और भारत को विश्व गुरु बनने का आह्वान किया है। और हम पूरा पूरा विश्वास है मोदी जी के नेतृत्व में भारत को एक विश्व गुरु बनाएंगे और भारत को विश्व टूरिस्ट में एक इंपॉर्टेंट सेक्टर के जैसा, इंपॉर्टेंट देश के जैसा हम आगे बढ़ेंगे। मैं फिर एक बार अंतरजातीय महिला दिवस पे इस शुभ अवसर पर हम नए लक्ष्य और नया संकल्प लेने के लिए आवश्यकता है। मित्रों आने वाले अमृत काल है, जो इस अमृत काल में जब हम 2047 में आजाद के 100 वर्ष पूर्ण होगा, जब मातृशक्ति हर प्रत्येक क्षेत्र में दुनिया को दिशा दे सके, वैसे मेरा पूरा विश्वास है। अभी हमारा भाई अजय भट्ट जी बता रहे, अभी आरडी से रिपब्लिक डे परेड हुआ था, एयरफोर्स में जो प्रदर्शन करते हैं उस प्रदर्शन का नेतृत्व हमारे भारत का बेटी है। आर्मी का जो प्रदर्शन किया है आरडी परेड में, उसका नेतृत्व हमारे भारत का बेटी किया है। नेवी का जो प्रदर्शन किया है उसका नेतृत्व भारत का बेटी किया है। जो ओलंपिक्स में ज्यादा मेडल्स मिला है हमारा भारत के बेटियां लाए हैं। वैसा ही टूरिज्म सेक्टर में भी आने वाले दिन में मैं बेर को अच्छे लगे, वो तो हमारे भाईना हमारा सिस्टर्स आज इस टूरिज्म सेक्टर में पढ़ रहे हैं। मैं पूछा हमारे डायरेक्टर जी से, कितने महिला इसमें गाइड्स के नाते काम कर रहे, बहुत लोग काम कर रहे,
मैं आज एज ए मिनिस्टर मैं बताना चाहता हूं जितने भी जो IITFC सर्टिफिकेट आज मिले हैं इस इंटरनेशनल वुमेन डे के संदर्भ में जो भी ऑनलाइन में पढ़ते हैं इस इंस्टीट्यूट के द्वारा जो फीस वसूल करते हैं हमारा इस इंस्टीट्यूट मैं सरकार के द्वारा बताना चाहता हूं आने वाले दिन में इस इंटरनेशनल वुमेन डे के संदर्भ में मैं घोषित करना चाहता हूं मिनिमम 50% डिस्काउंट महिलाओं को इसमें मिलेगा इस प्रस्ताव के साथ मैं निर्णय के साथ फिर एक बात जो कल से हमारे इस इंस्टीट्यूट के पूरे ऑफिसर्स इंस्टीट्यूट के कर्मचारी इंस्टीट्यूट के स्टूडेंट्स और मध्य प्रदेश के सरकार के टूरिज्म के एम्प्लॉइज ऑफिसर्स हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑफिसर्स जो मेहनत करके दो दिन का कार्यक्रम सफल बनाने के लिए जो प्रयास किया है भारत सरकार की ओर से सभी लोगों को मैं हृदय से धन्यवाद देते हुए मेरा वाणी को विराम करता हूं जय हिंद भारत माता की जय धन्यवाद सर निश्चय ही आपके ये शब्द हमारे पद प्रदर्शन में सहयोगी बने रहेंगे और इसी के साथ देश की समस्त महिलाओं की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद IITFC की फीस 50% करने के थैंक यू वेरी मच सर मैं ऑडियंस से अनुरोध करूंगी कि वे अपना स्थान ग्रहण कर लें अब मैं हमारे मध्य उपस्थित सभी RLG से अनुरोध करूंगी कि वे मंच पे एक ग्रुप फोटोग्राफ के लिए पधारें कृपया थोड़ा थोड़ा जल्दी करें जिससे हम कार्यक्रम को आगे बढ़ाते चलें मैं फोटोग्राफर से अनुरोध करूंगी कि वे प्लीज सामने आ जाएं ग्रुप फोटोग्राफ के लिए प्लीज फोटोग्राफर्स अपना अपना पोजीशन ले लें IITGM फोटोग्राफर्स Thank you.
Thank you very much. I request all the RLGs to please take their seat back. So, Thank you.